Good morning, everyone. I am Anukriti Chauhan, and I welcome you all on this platform of Samyak Civil Services. And Samyak Civil Services in English, where we are going to cover up the history of Mewar in just one class. So, a very good morning, Surya. A very good morning. It is a humble request to each and every one of you that please share this video with your friends on your Telegram channels, on your WhatsApp statuses. I want all of them to join this particular class because for English medium students and also for the Hindi medium students, this class is considered will be considered to be very important and a very prominent class, as in the Rajasthan history, the history of Mewar is the most important topic. If you will analyze the previous year papers, if you will analyze what we have discussed in the previous classes, then you will get to know that the history of Mewar is the most important topic with relevance to the history of the empires associated with the Rajasthan, right? Ishu Banaji, a very good morning. Bhairo Singh ji, a very good morning. Please share this session, guys, to maximum level, right? It's an humble request to each and every one of you, okay? Chali. So let's understand this concept, why we have started taking this class and why we are initiating these classes, right? So you have your examination scheduled after the August, right? So we will be covering up specifically each and every important GK topic under these classes, which will be probably taking place on every Saturday, every Sunday or every Monday, right? We have decided these 3 days, Saturday, Sunday and Monday. On these 3 days, we will be taking up these special sessions, right? In one class, we will be doing the history of Mewar. In one class, we will be doing the history of Marwar. In one class, we will be doing world geography. So these marathon sessions will be taking place on any of these 3 days, right? If you have any issue or any recommendations associated with the time, then you can mention them in the comment section, right? Okay, so when we have to talk about Samyak, guys, it's a request that please subscribe to Samyak Civil Services and Samyak Civil Services in English YouTube channels, as you will be getting the notifications. And if we talk about the teachers' updates, what classes have been scheduled for you all, you will be getting to know all of it, right? Ji Shubhana, please compare between Mewar and Marwar rural areas. Okay, I will do that. Okay, I will do that. Rohit Gupta, very good morning. Cool. So guys, in association with today's class, what do you think is the topic? Yes, you just need to keep your pens ready. Aap logo ko apne jo bhi books, pens hain, wo sab ready rakhne hain. Theek hai? Bahut acche se class ko hum continue karne wale hain. Aur kaafi acha discussion hum class ke upar aaj karenge. Theek hai? So the topic for today's class is, please note this topic down, history of Mewar. ठीक है, history of Mewar. Bhairo ji, yes, Samyak is the best platform for preparation of IAS and RAS examinations and the other examinations too. Yes, okay. तो सबसे पहले आपके सामने एक point आता है that Mewar. I would like to raise a question over here. What is the consideration of you all with reference to the area that is covered up in Mewar? हम किसी भी राजस्थान के बारे में ही, फॉर एग्जाम्पल, हम पढ़ रहे हैं. ठीक है, हम राजस्थान के बारे में ही पढ़ रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, हम राजस्थान के बारे में पढ़ रहे हैं. दिस इज द मैप ऑफ राजस्थान. राजस्थान के रेफरेंस में आपको सिर्फ इतना बताना है मुझे दैट व्हाट इज द एरिया दैट वी हैव विद रेफरेंस टू मेवाड़. मेवाड़ के रेफरेंस में एरिया क्या है, कौन सा एरिया है जो हम मेवाड़ में कंसिडर करते हैं, दैट व्हेनेवर वी विल बी डिस्कसिंग द हिस्ट्री ऑफ मेवाड़, दिस इज द पर्टिकुलर एरियाज दैट वी विल बी टारगेटिंग अपॉन. एनीवन हु वुड लाइक टू मेंशन दिस, एनीवन, any one of you who would like to mention this, guys. Also, this is a lengthy session, so please share this session. Also, write each and everything down if I am dictating that or if I am writing it down on the like board, right? Main jo bhi bol rahi hu wo koshish karna likhne ki, notes bana lena ek middle page ya A4 size sheets ke upar. Bas khali kya karna hai, border karna hai dono taraf 2-2 inches ka aur likhna shuru kar dena hai. ठीक है, समझ भी पाओगे और साथ साथ में लिख भी जाओगे. ठीक है, ओके. रोहित हैज सेड दैट उदयपुर एंड इट्स सराउंडिंग एरियाज. सूर्या हैज सेड उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा. ठीक है,
चलो सबसे पहले एक चीज याद रखना, जब भी कोई बीमारी होती है तो हमें क्या करना होता है, उसका उपचार करना होता है। करना होता है या नहीं करना होता है? उपचार करते हैं या नहीं करते हैं हम उपचार किसी भी बीमारी का? राइट, व्हेनेवर देयर इज लाइक हेल्थ इश्यू और एनीथिंग, हम उसका उपचार करते हैं, ठीक है, उसको ट्रीटमेंट करते हैं। तो लेट्स ट्रीट मेवाड़ नाउ एंड अंडरस्टैंड द फुल फॉर्म ऑफ दीज प्लेसेस। उदयपुर, पी स्टैंड्स फॉर प्रतापगढ़, सी एच स्टैंड्स फॉर चित्तौड़गढ़, एंड दिस पर्टिकुलरली आर स्टैंड्स फॉर राजसमंद। राइट, सो मैम वी कैन से दैट पर्टिकुलरली दिस बेल्ट इट इज एसोसिएटेड विद मेवाड़। यस, दिस पर्टिकुलर बेल्ट इज एसोसिएटेड विद मेवाड़। राइट, ओके। अब एक चीज और है बहुत अंडरस्टूड सी, जब भी हम राजस्थान की बात करते हैं, ठीक है, इन जनरल देखना राजस्थान का रेफरेंस जब भी हम देखते हैं तो हमें एक चीज बहुत क्लियरली पता होती है दैट दिस एरिया इज मेवाड़, दिस एरिया इज मारवाड़। राइट, मेवाड़ और मारवाड़ के बीच में, इन द मिडिल ऑफ मेवाड़ एंड मारवाड़, देयर लाइज अ लॉट ऑफ डिस्कशंस। जो आपके रोहित का पॉइंट था मैम, प्लीज एक्सप्लेन, रोहित का था, आई डोंट रिमेम्बर किसका था, इशू बना का था, यस, बट मैम प्लीज डिफरेंशिएट बिटवीन व्हाट मेवाड़ एंड मारवाड़ आर कंसिडर्ड ऑफ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू टेरिटरीज। राइट, वो हम अब समझने जा रहे हैं। राइट, भूमराम जी अ वेरी गुड मॉर्निंग। सबसे पहले एरिया क्लियर है, मेवाड़ से एसोसिएटेड एरिया क्या होगा, मेवाड़ से एसोसिएटेड एरिया क्या होगा, क्लियर है? कितने लोगों को कोई डाउट है इसके अंदर? कितने लोगों को कोई डाउट है इसके अंदर कि मैम हमें तो नहीं पता मेवाड़ से एसोसिएटेड एरिया कौन सा है? किसी को कोई डाउट है मेवाड़ से एसोसिएटेड एरिया के अंदर? बता सकते हो इजीली? यस मैम, द सो एंड सो एरिया इज कंसिडर्ड टू बी द वेरी प्रोमिनेंट एरिया विद रिस्पेक्ट टू द मेवाड़ ब्लॉक। राइट, ओके, सो इफ यू वॉन्ट टू राइट इट डाउन अगेन देन राइट प्लीज, इट्स उदयपुर, प्रतापगढ़, right? Some of you may want to take the screenshot of this, so now you can take the screenshots too of these slides, the Chittorgarh and the Rajsamand. Right, just in case if you want to take the screenshots, you can take the screenshots now. Right, very nice Surya, very nice. We will be discussing that when we will be discussing Kumbha. ठीक है, मोकल और कुंभा पे जब बात आएगी तब हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। चलो, ये क्लियर हुआ एरिया कौन सा है। चलो, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है वो ये आता है दैट व्हाट इज द जनरल इंफॉर्मेशन दैट वी हैव ऑफ दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ मेवाड़। What general information do you have? I know that this region was ruled by the Guhils and Sisodias. हर एक region किसी ना किसी clan के through rule किया जाता है, किसी ना किसी territory के through rule किया जाता है, किसी ना किसी बड़े group के through rule किया जाता है। तो जो भी आपके Guhils थे और Sisodias थे, उन्होंने इस पर्टिकुलर मेवाड़ के ऊपर रूल किया था। राइट, व्हाट वी गेट टू नो ओवर हियर इज दैट द गुहिल्स एंड द सिसोदियास वर द टू मोस्ट पावरफुल वी वुड से क्लैंस व्हिच रूल्ड ओवर दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ मेवाड़ इन ऑन दिस पर्टिकुलर लैंड ऑफ ग्लोरिफाइड लैंड ऑफ मेवाड़। व्हाट इज द पॉइंट ओवर हियर? इस पर्टिकुलर मेवाड़ के लैंड पर इन दोनों क्लैंस ने रूल किया था। ठीक है, ओके, करेक्ट है। अब गुहिल्स हैं तो इनका एस्टैब्लिशमेंट आएगा, बट उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि कितने गुहिल्स होते हैं, कौन होते हैं गुहिल्स। राइट, तो अब गुहिल्स को अंडरस्टैंड करना है। ठीक है,
According to, please write this point down. This is very, very important and an important fact which you need to take care of. According to Mugnoth Nancy, there are 24 branches of Guhils or Guhilots that exist. किसने कहा? मुनोत नैन्सी ने कहा that there are almost 24 branches of Guhils that we need to discuss that have the their influence in the historical perspective. Later on, one more person was there who gave his statement in this regard. Now, what did he say? Colonel James Todd. Said the same. अब वो same क्या था? That there are 24 branches of Guhils. Right? Yes, बिल्कुल 24 जो है हम कह सकते हैं इनके सख्त थे, इनके शाख जो कंसिडर किए जाते हैं वो 24 किए जाते हैं, इनके अलग अलग ब्रांचेस जो हम कंसिडर करते हैं वो 24 ब्रांचेस थी. अब कौन से गुहिल्स होते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है. गुहिल्स बेसिकली कहाँ के थे या ये 24 ब्रांचेस को इन्होंने कैसे डिस्क्राइब किया है. राइट, दैट्स ऑल्सो इंपॉर्टेंट. शिव कुमार जी, दिनेश जी, अ वेरी गुड मॉर्निंग. भूमराम जी, वेरी गुड मॉर्निंग. सोनू, वेरी गुड मॉर्निंग. गुहिल्स सबसे पहले मेवाड़ देख रहे हैं तो मेवाड़ के ही पढ़ लो. इसके बाद इससे ही सिमिलर सी चीज आपको पता है क्या है गुहिल्स. अगर मेवाड़ के हैं तो भैया मारवाड़ के देख लो. मारवाड़ के हैं तो गुहिल्स ऑफ काठियावाड़ देख लो. काठियावाड़ के हैं तो भैया बप्पा रावल से रेफरेंस ले लो, कल्याणपुर से. तो गुहिल्स ऑफ कल्याणपुर. अब क्योंकि कंसिडर किया जाता था कि बहुत स्मार्ट थे तो गुहिल्स ऑफ चाटसू, दैट इज दी चाक्सू. चाटसू का रेफरेंस आप यहां पे ले सकते हैं. सो वी कैन कंसिडर दैट एक्सेट्रा. ये सिर्फ मेजर हैं, इसके अलावा आप इस पे एक्सेट्रा जरूर कंसिडर कीजिएगा दैट दी गुहिल्स ऑफ मेवाड़, मारवाड़, काठियावाड़, कल्याणपुर एंड चाटसू वर कंसिडर टू बी सम ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट ब्रांचेस एसोसिएटेड विद दी गुहिल्स. राइट, नाउ दिस वाज अकॉर्डिंग टू दी मुनोत नैन्सी एंड दी कर्नल जेम्स टॉड ओनली. राइट, क्लियर है इतना. चलो, अब जो गुहिल्स थे उन्हें किस नाम से जाना जाता था? किस नाम से जाना जाता था? गुहिल पुत्र. गुहिल पुत्र. गुही लोथ गुहिल्स. राइट, ये इनके कुछ टाइटल्स थे, कुछ नेम्स थे जो इनको गिवन थे बिलोंगिंग टू दी गुहिल्स. हाँ बिल्कुल, वागड़ के भी थे. बिल्कुल करेक्ट, आई स्किप दैट. वागड़ के जो गुहिल्स थे दैट वर आल्सो वेरी प्रोमिनेंट एंड दैट वाज आल्सो एन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. एब्सोल्युटली करेक्ट, गुहिल्स ऑफ वागड़ रीजन. करेक्ट, एब्सोल्युटली ट्रू. वेरी नाइस, क्लियर है इतना. समझ में आया दैट व्हाट वाज दी मेवाड़ एरिया. उस मेवाड़ में कौन रूल कर रहे थे? गुहिल्स रूल कर रहे थे. गुहिल्स के बारे में हमें रेफरेंस कहाँ से मिलता है? गुहिल्स के बारे में हमें रेफरेंस मिलता है मुनोत नैन्सी से. मुनोत नैन्सी कहते हैं दैट देयर वर 24 ब्रांचेस ऑफ गुहिल्स. आफ्टर हिम कर्नल जेम्स टॉड आल्सो सेड द सेम थिंग. नाउ हु ऑल वर द गुहिल्स? गुहिल्स हेल्ड फ्रॉम दीज फॉलोइंग एरियाज. राइट, एग्जैक्टली, रूलर गुहा आदित्य और गुहिल की बात हम करेंगे. बिल्कुल करेंगे, ठीक है. क्लियर है इनका? क्लियर है. चलो, तो अब सिंपल सी एक चीज हमारे सामने आती है कि अच्छा, इसका स्क्रीनशॉट लेना है दोनों स्लाइड्स का, तो तीनों स्लाइड्स का स्क्रीनशॉट ले लो. सबसे पहले फर्स्ट ये स्लाइड थी जिसके हमने हिस्ट्री ऑफ मेवाड़ का एरिया देखा था. तो स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना चाहते हो तो, बहुत हेल्प करेगा आपको. यस,
If you want, you can take these screenshots. Also, guys, I would want you all to please share this session with your friends too. There are very few learners who are watching this session right now. Yes, please share this session with your friends too, so that they can also join in. And we are going to cover up this session, whole session in today's class only. Bataiye. Clear hai itna? Good morning, Abhishek. Good morning. Iska screenshot le liya? Iska screenshot le liya? चलो ठीक है, क्योंकि वैसे तो पीडीएफ मिल जाएगा, बट फिर भी थोड़ी बहुत चीजें आप लोगों को एसोसिएटेड रखनी चाहिए. यस, नेक्स्ट. व्हाट कम्स नेक्स्ट मैम? नाउ कम्स वाज मेवाड़, ओरिजिनली नोन एज द मेवाड़ ओनली. मेवाड़ क्या ओरिजिनली भी मेवाड़ के नाम से ही जाना जाता है? जैसे एक बच्चा होता है जिसका, जिसको नाम से प्यार से हम क्या बोल देते हैं, छोटा बाबू है, छोटा बेबी है, मुन्ना है, चुन्नू है ना, इस तरह से हम उसके निकनेम्स निकाल देते हैं. ठीक है, कि भैया इसके नाना तो इसको चुन्नू बोलते हैं, इसकी नानी इसको मुन्नू बोलती है, दादी इसको प्यार से लड्डू बोलती है. देर हैव बीन डिफरेंट नेम्स ऑफ इंडिविजुअल ऑल्सो, ऑफ इंडिविजुअल्स ऑल्सो देर हैव बीन अ लॉट ऑफ नेम्स. नाउ विथ रेफरेंस टू मेवाड़, हाउ मेनी ऑफ यू आर अवेयर अबाउट हाउ मेनी नेम्स वर देयर, एंड इफ यू नो द नेम्स, why were those names considered to be an important part? Yes, Kuldeep, a very good morning. ठीक है, Kuldeep का answer आया है Medpat. ठीक है Kuldeep, correct. I will write that point down, that Medpat was the one name that is associated with the Mewar. Correct. Correct. पहला नाम क्या आता है? मेदपात. वेरी गुड. यस, प्रागवाद तो नहीं होता वो कुलदीप? ठीक है रोहित, एब्सोल्युटली ट्रू. मेदपात, प्रागवाद, शिवी, एब्सोल्युटली ट्रू. सूर्या, शिवी, प्रागवाद, मेदपात, दीज थ्री वर दी नेम्स, एब्सोल्युटली. तो लिख लो शिवी, प्रागवाद, मेदपात. ठीक है, अब क्या क्या रेफरेंसेस हैं इनका? मेदपात क्यों कहा जाता था, कौन सी ट्राइब थी, प्रागवाद का रेफरेंस कौन सी हिल्स से है, और शिवी का रेफरेंस किससे है? फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर बता दो, तो आपका एक क्विक रिवीजन भी हो जाएगा. जिन्होंने पढ़ रखा है, देखो सिंपल सी चीज है, जिन्होंने पढ़ रखा है उनका रिवीजन हो रहा है, और जिन्होंने नहीं पढ़ रखा उन्हें नॉलेज पता चल रही है. तो दीज वर दी, अगर हम देखें तो इसको हम नॉमेनक्लेचर का टाइटल दे सकते हैं. इसे हम किसका टाइटल दे सकते हैं? नॉमेनक्लेचर का. अदर नेम्स एंड अदर थिंग्स एसोसिएटेड विद द मेवाड़ ब्लॉक कैन बी डिस्कस्ड ओवर हियर. यस मैम, करंट से हिस्ट्री क्यों पढ़ा रहे हो? करंट भी पढ़ाते हैं, हिस्ट्री भी पढ़ाते हैं, है ना? करंट भी पढ़ाते हैं, हिस्ट्री भी पढ़ाते हैं, ज्योग्राफी भी पढ़ाते हैं, तो कंबाइंड जीके की क्लासेस में लेती हूँ. यस, करंट स्पेसिफिकेशन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी टॉपिक्स नहीं है. चलो बताओ, मेदपात, शिवी और प्रागवाद के पीछे रेफरेंस क्या है? मेव ट्राइब की वजह से. एब्सोल्युटली ट्रू कुलदीप, इट्स बिकॉज ऑफ द ट्राइब दैट वॉज रिसाइडिंग इन दिस पर्टिकुलर एरिया, दैट वॉज मेद ट्राइब. यस, then why was this known as the Pragwat? Med tribe, Mev or Mev, ठीक है, absolutely true Surya. लिख लो यहाँ पे Mev, Med, Med tribe residing in this area. Residing in this area. करेक्ट. प्रागवात, वाई प्रागवात? बिकॉज दिस एरिया वॉज ऑल्सो द लैंड ऑफ हिली एरियाज,
राइट एग्जैक्टली एग्जैक्टली रोहित एग्जैक्टली बिकॉज दिस इज द लैंड ऑफ हिली एरियाज दैट वी नीड टू कंसिडर ओवर हियर. व्हाई वाज दिस नोन एज द शिवी एरिया? शिवी क्यों कहा जाता था इस पर्टिकुलर एरिया को? मेव ट्राइब की वजह से. एब्सोल्युटली ट्रू. करेक्ट करेक्ट. मेव मेड मेद ट्राइब की जगह से इसको मेदपात कहा जाता था. एब्सोल्युटली करेक्ट. और इसको प्रागवाद कहा जाता था लैंड ऑफ हिली एरिया की वजह से. बिल्कुल. आगे बताइए. यस यस. गुड मॉर्निंग दिवाकर आनंद. नोबडी नोज व्हाई इट वाज नोन एज द शिवी जनपद एरिया. नो कूल. आई विल एक्सप्लेन यू. इनहैबिटेंट्स वर अ शिवी ट्राइब हु माइग्रेटेड फ्रॉम पाकिस्तान पंजाब प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान. ये जो शिवी ट्राइब का रेफरेंस है ये आता है कि भैया ये पंजाब प्रोविंस जो पाकिस्तान के पास था वहां से माइग्रेट होकर आई थी शिवी ट्राइब. सो दे हैव दिस इन्फ्लुएंस ऑफ पंजाब एंड पाकिस्तान. लाइक आई वुड से द पंजाबिज्म उनकी जो जो अभी भी इनका जो रहन सहन है वो पंजाबी से काफी सिमिलर है. ठीक है. हाँ शिवी जनपद यहाँ पे लिख लेना. नॉट जस्ट शिवी शिवी जनपद यहाँ लिख लेना. दिस वॉज कंसिडर्ड टू बी द एरिया ऑफ शिवी जनपद. जनपद और महाजनपद अपन पढ़ते हैं ना उसके रेफरेंस में है. शिवी जनपद प्रागवात मेदपात. इज दीज थ्री पॉइंट्स क्लियर टू यू? इज दीज थ्री पॉइंट्स वेरी क्लियर टू यू? Because now we are going to discuss about the great ruler associated with the Mewar. Itna clear hai? Yes. Now we will be discussing what? We will be discussing the great Bappa Rawal. Right? Chaliye. Bappa Rawal ji ke references mein kya kya baatein hain jo hume janne ki hain? Kya kya cheezein hain jo hume pata hone ki hain? To pehli cheez, the first thing that we get to know about Bappa Rawal is what? First thing that is associated with Bappa Rawal is what? Can anyone tell me in the through the comment section? Yes, Bappa Rawal इन्हें क्यों कहा जाता था कोई बता सकता है? Rawal was his title, ma'am. We all know this. Rawal was the title which was given to him, right? So there was some original name of him. Yes, ma'am. What was his original name? What was his original name? कौन बताएगा original name क्या था? काल भोज. ठीक है. His original name was काल भोज. रावल was the title. His original name was Kal Bhoj. Absolutely true. Anil Meena, very good morning. Exactly. It was his real name or original name. Now, who is considered to be very prominent for Bappa Rawal? जैसे आप लोगों के लिए कहा जाए कि भैया हमारे लिए जो अनुकृति मैम ने कह दिया वो हम करने को तैयार हैं. Right? You would say this. काल भोज के लिए बप्पा रावल के लिए कौन ऐसे इंसान थे जिनकी वो आदर करते थे? मैं कह सकती हूँ इनके गुरु बिकॉज रिसेंटली द गुरु पूर्णिमा हैज गॉन. तो आप बताइए जरा गुरु गुरु कौन थे इनके? हु वॉज हिज गुरु? सो विद रेफरेंस टू हिज गुरु और हिज प्रीचर जिनकी ये पूजा करते थे इट वॉज सेंट हरित. सेंट हरित. Saint Harit hailed from Nagda. Saint Harit hailed from Nagda. Harit Rishi. Absolutely true. Correct. Correct Rohit. Correct Abhishek. Correct. अब जब हम Saint Harit की बात करते हैं so we should note one thing down that he was
अ वर्शिपर ऑफ एकलिंग जी. ही वॉज अ वर्शिपर ऑफ एकलिंग जी, राइट और नॉट? यस, एकलिंग जी के पुजारी हरित ऋषि, बिल्कुल सही. अब एक और ट्रेंड था जो मेवाड़ में फॉलो किया जाता था. व्हाट वाज दैट ट्रेंड? इन मेवाड़, विद रेफरेंस टू मेवाड़, वी शुड नो दैट मेवाड़ी इज कंसिडर्ड एकलिंग जी और दी डाइटी हुम दे वर वर्शिपिंग एज द किंग ऑफ द क्लैन. सो एकलिंग जी वॉज द किंग. एकलिंग जी वॉज द किंग एंड द रूलर्स वर द दीवान. द रूलर्स कॉल्ड देमसेल्व्स एज दीवान. Right? Bappa Rawal was the one who started the coinage system. क्या कहा गया? Bappa Rawal ऐसे इंसान थे who started the coinage system. और इन्हीं के टाइम पे हम देखेंगे गोल्ड, सिल्वर, मेटल कॉइन्स जो थे वो इनिशिएट हो चुके थे, राइट? यस. इफ वी मूव अहेड वी विल गेट टू नो दैट देयर वाज वन मौर्यन किंग. हु वाज ही? मन मौर्य और मन मौर्य. मन मौर्य हु वाज डिफीटेड बाय बप्पा रावल. बप्पा रावल ने इन्हें हरा दिया था. Was defeated by Bappa Rawal, and after this, Bappa Rawal captured what? क्या कैप्चर किया बप्पा रावल ने, जरा बताना जरा यहाँ पे. मन मौर्य या मान मौर्य या मन मोरी मैं इन्हें कहूंगी, ये इनके कुछ नाम्स थे. अब आपको सिर्फ इतना सा बताना है कि बप्पा रावल ने कैप्चर क्या किया. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ही कैप्चर्ड व्हाट? हाउ डज द इन्फ्लुएंस ऑफ दिस गुइल्स वाज स्प्रेडिंग इन दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ मेवाड़? बप्पा रावल, यस, दिस मन मौर्य वॉज रूलिंग दिस रीजन ऑफ चित्तौड़. सो बप्पा रावल आफ्टर द डिफीट ऑफ मन मौर्य कैप्चर्ड द चित्तौड़ फोर्ट. कैप्चर्ड द चित्तौड़ फोर्ट. इज दिस विजिबल गाइस? या मैं नेक्स्ट स्लाइड पे लिखूं? क्या ये यहां तक का विजिबल है आप लोगों को? एब्सोल्युटली. चित्तौड़ दुर्ग, चित्तौड़ फोर्ट, चित्तौड़ किला, बिल्कुल करेक्ट आंसर है सूर्या रोहित. वेरी नाइस. नीचे का विजिबल है या चेंज करना है? बिल्कुल कुलदीप, एब्सोल्युटली करेक्ट. अलायंसेस विद द नागभट एंड द जय सिम्बा, यस यस अभिषेक, एब्सोल्युटली ट्रू. हाँ जी, व्हाट डू वी नीड टू डिस्कस ओवर हियर? ही कैप्चर्ड द फोर्ट ऑफ चित्तौड़, विच वॉज ऑल्सो नोन एज द चित्रकूट, जिसे क्या कहा जाता था? चित्रकूट भी कहा जाता था. और ये कब की बात है? 734 एडी की बात ही है. 734 एडी का रेफरेंस यहाँ पे हमें मिल रहा है. इज दिस मच क्लियर? इज दिस मच क्लियर? एनीथिंग एल्स दैट यू नो इज एसोसिएटेड विद बप्पा रावल, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए गाइस, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बप्पा रावल वॉज द मेरी मोस्ट प्रोमिनेंट रूलर. हाँ जी बताइए, और कोई चीज है जो इंपॉर्टेंट है? और कोई चीज है जो इंपॉर्टेंट है? दो चीज अभी भी बची है, दो चीज अभी भी बची है.
वो क्या है? सबसे पहले मैम मान लिया बप्पा रावल एकलिंग जी को बहुत मानते थे, हिंदू सुराज की सूरज की उपाधि थी इनके पास में, एब्सोल्युटली टाइटल्स, ठीक है टाइटल्स जी बिल्कुल। आफ्टर द कॉन्करिंग ऑफ दिस चित्तौड़ फोर्ट बप्पा रावल रूल स्टार्टेड राइट। बप्पा रावल जी हमें पता चला सेंट हरित की बहुत मानते थे, तो उन्होंने एकलिंग जी के मंदिर का निर्माण कराया। एकलिंग जी टेम्पल कहां पे? एट कल्याणपुरी। वेयर वॉज दिस कल्याणपुरी? नागदा। वेयर वॉज दिस नागदा? उदयपुर राइट। तो इन्होंने एकलिंग जी के टेम्पल का कंस्ट्रक्शन कराया। बिल्कुल प्रदीप, रावलपिंडी, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। अच्छा एक जो ये आपने देखा अभी रिसेंटली बताती हूँ, ठीक है एक क्वेश्चन पूछती हूँ। सी वी वैद्य कंपेयर्ड हिम विद द चार्ल्स मार्टेल, एब्सोल्युटली ट्रू रोहित, इट वाज अ कंपैरिजन विच वाज सीन विद द चार्ल्स मार्टेल ओवर हियर, वेरी ग्रेट पॉइंट, कूल। नेक्स्ट पॉइंट इज ऑफ हिज सेनोटेफ और वी कैन से द समाधि स्थल, ठीक है हम क्या कह सकते हैं, समाधि स्थल कह सकते हैं या इसका इनका सेनोटेफ कह सकते हैं। वेयर वॉज दैट? इट वॉज अगेन नियर कल्याणपुरी ओनली, नियर कल्याणपुरी ओनली राइट, सॉरी कैलाशपुरी, करेक्ट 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 करेक्ट, इट वॉज कैलाशपुरी गाइस। कल्याणपुरी का रेफरेंस तो डिग्गी कल्याण जी से आता है ना, सुना है डिग्गीपुरी का राजा, इट वॉज कैलाशपुरी, नो वन वॉज सेइंग एनीथिंग राइट, ओनली सूर्या करेक्टेड, कैलाशपुरी नोटेड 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 सूर्या नोटेस्ड, यस ओके। नाउ व्हाई डू वी ट्रेस द एसेंस ऑफ गुहिल्स फ्रॉम गुहादित्य? एब्सोल्यूट करेक्ट फैक्ट सूर्या, बट देखो सिंपल सी चीज है, गुहादित्य गुहिल्स देवर गुहिल गुहिल राजा जो थे उनका रेफरेंस अलग अलग बुक्स में अलग अलग दिया गया है, ठीक है हाँ जी। तो वन थिंग दैट इज प्रोमिनेंट ओवर हियर इज दैट वी नीड टू स्टार्ट आवर हिस्ट्री ऑफ मेवाड़ एसोसिएटिंग विद द बप्पा रावल ओनली, वी कैन जस्ट सी द एस्टैब्लिशमेंट डन बाय द गुहिल्स एंड देन गुहिल्स वर विच वर लाइक फॉलोड एंड द ट्रेडिशन वॉज फॉलोड स्टार्टेड फ्रॉम द बप्पा रावल, ही वॉज वन ऑफ द वेरी प्रोमिनेंट रूलर्स हु स्टार्टेड दिस पर्टिकुलर रेन ऑफ गुहिल्स इन दिस पर्टिकुलर रीजन ऑफ मेवाड़ राइट। वन थिंग गाइज, एक चीज, एक प्रिंसिपल मैं आपसे पूछ रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है चलो बताना। एक्सप्लेन द प्रिंसिपल ऑफ द डिवाइन फॉर्म ऑफ किंगशिप, नाउ हु नोज द आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन? सामोली इंस्क्रिप्शन में बिल्कुल गुहादित्य के बारे में रेफरेंस है, बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो सूर्य, बिल्कुल करेक्ट एब्सोल्युटली। समझ में आया क्वेश्चन? दैट यू नीड टू ओवर हियर एक्सप्लेन द डिवाइन फॉर्म ऑफ किंगशिप व्हाट वी कैन नोट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर हिस्ट्री ऑफ मेवाड़, बताइए यस। Yes. Nobody knows. King of Mewar is Ekling Ji Nath. Raja Bhagwan ka avatar hai aur praja ko usi uski baatein manni chahiye. Okay. Pradeep Chaudhary, can you explain your point more? डिवाइन फॉर्म ऑफ किंगशिप बहुत सिंपल सी है, हमने यहां पे देखा क्या चीज, दैट द किंग वॉज एकलिंग जी,
Who was the divine deity? Right? And the Divan was the ruler. This is the point. King was just only the Divan of Eklingji. Absolutely. This is the divine form of kingship. Whenever we talk about what is the divine form of kingship that we discuss in the history of Mewar, so we need to keep in mind कि वहां के जो भी क्लैन डाइटी थे उन्हें ये माना जाता था कि भैया आप तो महाराजा अधिराज हो और हम आपके दीवान हैं. दिस वॉज द डिवाइन फॉर्म ऑफ किंगशिप. डिवाइन, बहुत डिवाइन थी कि जो वहां का डाइटी था दैट वॉज कंसिडर्ड टू बी द किंग. एंड वी हु आर द एक्चुअल रूलर्स आर नॉट जस्ट एनीथिंग एल्स बट जस्ट द दीवान ऑफ दिस डाइटी. और ये यहीं पे नहीं, आपके बीकानेर में भी माना जाता था, आमेर राजघराने में भी माना जाता था. दीज वर द प्रिंसिपल्स दैट वर फॉलोड अ लॉट ऑफ प्लेसेस इन राजस्थान ओनली. राइट? इज दिस मच क्लियर? चलो, नाउ वी विल हैव अ लुक टू द टाइटल्स व्हिच वर एसोसिएटेड विद द बप्पा रावल. नाउ वी विल हैव अ लुक एट द टाइटल्स एसोसिएटेड विद बप्पा रावल. क्या क्या टाइटल्स थे? एक आपने बता दिया हिंदू सूरज. बताओ और क्या क्या टाइटल्स थे? हिंदू सूरज करेक्ट था, एकदम ट्रू आंसर था हिंदू सूरज के रेफरेंस में. नाउ व्हाट एल्स कैन बी द करेक्ट आंसर्स विद रेफरेंस टू द टाइटल्स? यस, एनीवन? किसी को पता है? आमेर में भी गोविंद देव जी को मानते हैं. बिल्कुल करेक्ट, आमेर में भी गोविंद देव जी को मानते हैं. वो कहते हैं कि गोविंद देव जी जो हैं वो जयपुर के राजा हैं और आमेर दरबार उनका दीवान है. करेक्ट, करेक्ट, एब्सोल्युटली ट्रू, करेक्ट. सो फर्स्ट टाइटल दैट इज एसोसिएटेड विद द बप्पा रावल इज हिंदू सूरज. नाउ व्हाई वाज दिस हिंदू सूरज टाइटल गिवन टू हिम? ही फॉट ब्रेवली against the अरब invasions. इनके टाइम पे जो भी अरब invasions हुए वो इन्होंने बहुत ब्रेवली हैंडल करे. रियल फाउंडर ऑफ मेवार राजगुरु एंड चकवई, चकवई कहेंगे हम इन्हें, है ना? हिंदू सूरज तो मैम उदयपुर के सभी रूलर्स को बोलते हैं क्योंकि उन्होंने अरब्स को आपके राजस्थान में एस्टैब्लिशमेंट करने से रोका था. ये सिर्फ वो ब्रेव रूलर्स थे जिन्होंने इन्हें रोका था. ठीक है, चलो नेक्स्ट कंसिडर करते हैं हम आपका राजगुरु वाला टाइटल. ऑल किंग्स कंसिडर्ड हिम as their guru. Next title that comes is the Chakwai. Basically iska reference kisse aata hai? Chakravartin. Ashok Samrat ko kaha jata tha na Chakravartin. Kyun kaha jata tha? Because of the winning of all directions by him. He won a lot of battles in all the directions. Right? So this was the appropriate way. What were the titles associated with him? So the titles were the Hindu Suraj, the Rajguru and the Chakwai. Is this clear guys? Are you having any doubt till Bappa Rawal? Do you have any doubt associated till Bappa Rawal guys? किसी को कोई भी doubt है तो please मुझसे comment section के through पूछ सकते हैं. यहां तक कुछ doubt है क्या? चारों sides को जीतने वाला बिल्कुल चकवई. Absolutely true. Yes. Yes.
यस, चारों साइड्स को जीतने वाला, बिल्कुल सही, करेक्ट है। अभी इतना इतना आ गया समझ में? चलो लास्ट एंड द फोरमोस्ट थिंग रेलेवेंट टू दी बप्पा रावल वॉज, हर्ड ऑफ दिस प्लेस? हर्ड ऑफ दिस प्लेस रावलपिंडी? सूर्या फिर मैंने कराया है तो टिप्स पे याद होना चाहिए, पप्पा रावल की जितनी चीजें हैं सब टिप्स पे याद हो जानी चाहिए, दोबारा बुक नहीं खोलनी पड़े ऐसे पढ़ना, मेवाड़ के नॉमेनक्लेचर्स टिप्स पे याद हो जाने चाहिए। मैम आपने कहा था मेधपत, प्रागवत और शिवी जनपद है, मेधपत हमको पता चल गया क्योंकि मेध ट्राइब है वहां पे, प्रागवत क्योंकि लैंड ऑफ इली एरियाज है, शिवी ट्राइब शिवी जनपद क्योंकि आपके पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस से जो शिवी ट्राइब थी वो यहाँ पे माइग्रेट कर आई थी, इसलिए उसको शिवी जनपद के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, फिर बप्पा रावल की बात हमने की, गुहिल्स कौन कौन से थे ये आपको पता होना चाहिए, गुहिल्स को कितने ब्रांचेस में मुनोत नैन्सी और कर्नल जेम्स टॉड ने बांटा? ठीक है, हाँ जी, तो ये दोनों चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। अभी सूर्या टीम का इतना सपोर्ट नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत अर्ली मॉर्निंग सेशन था तो अवेलेबिलिटी अभी कम है, जैसे ही वो आएंगे वो शेयर कर देंगे क्लास। ठीक है, कोई बात नहीं, वी आर डूइंग दिस फॉर आर गुड, आई एम डूइंग दिस फॉर द लर्नर्स हु आर अवेलेबल राइट नाउ, नाउ इट्स योर ड्यूटी कि आप इसको फटाफट से शेयर कर दीजिए। ठीक है, हाँ, अब बप्पा रावल की बात की हमने, देन वी हैव डिस्कस्ड व्हाट थिंग्स अबाउट बप्पा रावल एसोसिएटेड विद द बप्पा रावल, वी हैव डिस्कस्ड हिज ओरिजिनल नेम, रावल वाज हिज टाइटल, वी हैव डिस्कस्ड दैट, वी हैव सीन हिज सेंट बीइंग सेंट हरित, सेंट हरित वाज अ वर्शिपर ऑफ एकलिंग जी, वी हैव सीन द एकलिंग जी टेम्पल डेवलपमेंट एट द कैलाशपुरी रीजन, ठीक है, नागदा के अंदर कैलाशपुरी रीजन जो है वहां पर इनका डेवलपमेंट हुआ टेम्पल का, देन लेटर ऑन वी हैव सीन दैट ही स्टार्टेड द कॉइनेज सिस्टम विच वेट अराउंड 115 ग्राम्स, ठीक है, ग्रेन्स, ग्राम्स ऑफ ग्रेन्स, उस टाइम पे मेजरमेंट यूनिट यही देखी जाती थी। आफ्टर दैट वी हैव सीन वन मोर थिंग्स दैट इनका जो समाधि स्थल है वो कहाँ पर निर्माण किया गया था, समाधि स्थल का दैट वाज आल्सो एसोसिएटेड विद द नियर टू द कैलाशपुरी रीजन, राइट, हाँ जी, तो अभी क्या है इसका रेफरेंस आप मुझे बता सकते हैं, इतना क्लियर होने का आपको कोई डाउट है यहां तक? आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट कि आपको बहुत ईजियर फॉर्म में राजस्थान हिस्ट्री और स्पेसिफिकली हिस्ट्री ऑफ मेवाड़ कवर हो जाए, कोई डाउट है यहां तक? रावल द पिंडी बोलते बोलते रावल पिंडी नाम पड़ा इसका, ठीक है, ठीक है, रावल द पिंड, ठीक है, बप्पा रावल द पिंड, बिल्कुल सही कह रहे हो सूर्या, एब्सोल्युटली ट्रू सूर्या, ठीक है, नाउ नोट दिस पॉइंट्स डाउन, ठीक है, रावल पिंडी की बात क्या आती है, तो भैया ड्यूरिंग द अरब इन्वेजन्स वी नीड टू कीप इन माइंड दैट ड्यूरिंग द अरब इन्वेजन्स, अरब ने जब इन्वेड किया देन बप्पा रावल फॉट बैक टू गजनी, गजनी वॉज अगेन रूल्ड बाय द अरब्स ओनली, राइट, सो ही अटैक्ड गजनी, कॉन्कर्ड गजनी, कॉन्कर्ड द एम्पायर ऑफ गजनी, मेड हिज नेफ्यू सिट ऑन द थ्रोन, थ्रोन ऑफ गजनी आई एम टॉकिंग अबाउट ओवर हियर, ठीक है, मेवाड़ का नहीं दिया था उन्होंने, गजनी का थ्रोन दिया था, एंड व्हेन ही वाज गोइंग टू दिस गजनी, व्हेन ही वाज गोइंग टू दिस गजनी प्लेस ही कैंप्ड, इन्होंने कैंपिंग पूरी अपनी जहां पे स्टे लिया था, एट अ प्लेस विच इज नोन एज रावल द पिंड और रावल पिंडी, राइट,
इज दिस मच क्लियर? इज दिस मच क्लियर? नो डाउट, क्लियर, चलो बढ़िया है. यही चाहिए था कि कोई डाउट नहीं होना चाहिए. अब अपने जो अगले रूलर आते हैं वो कौन आते हैं? अपने जो अगले रूलर आते हैं वो कौन आते हैं भैया? अलट. अलट. नाउ हु इज द रूलर? अलट. अलट का नाम मैम अलट ही था क्या? ना बाबा, अलट का भी कुछ नया नाम होगा. तो क्या नाम था मैम अलट का? अल्लू रावल. मैम ये इनका ओरिजिनल नेम था? यस, दिस वॉज द ओरिजिनल नेम ऑफ अलट. मैम ही ऑल्सो रूल्ड इन द रीजन ऑफ मेवाड़. यस ही ऑल्सो रूल्ड. नाउ व्हाट डू यू ऑल नो अबाउट अलट? लेट मी नो इन थ्रू द कॉमेंट सेक्शन. एक चीज बता दो सिंपल सी, क्या आप लोगों को बप्पा रावल तक कोई डाउट है मेवाड़ की हिस्ट्री समझने में? पूरा क्लियर हो गया है बप्पा रावल, अब फॉलोड बाय अलट, देन जैत्र सिंह, क्षेत्र सिंह, आपके कंटिन्यू करते जाएंगे हम. हमीर सिसोदिया, रतन सिंह, हमीर सिसोदिया, अब इससे पहले बीच में आपकी जो पद्मिनी की कहानी आएगी, खिलजी रूल आएगा. क्या ये सब चीजें समझने के लिए आप रेडी हो? अगर बप्पा रावल समझ में नहीं आएगा तो फॉलोड बाय चीजें नहीं समझ में आएंगी. बप्पा रावल तक चीजें आपको टिप्स पे याद होनी चाहिए. याद है? मैं ये चाहती हूं कि जो हम पढ़े उतना हम पूरा कंप्लीट पढ़े, बुक ना उठानी पड़े ऐसा पढ़े. बताइए, क्लियर? कूल. Now tell me things that are associated with the alert. What all facts do you know are associated with the alert? Just one fact मैंने आपको बताया है कि अल्लू रावल इनका नाम था. अब बताइए इससे आगे की चीज क्या है, बताइए. Yes. Yes. हाँ जी. मैम प्रीवियस साइड दिखाना प्लीज. स्क्रीनशॉट लेना है इसका सोनू? यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट? आई एम गोइंग टू साइड एक बार ऑफ द प्रीवियस टॉपिक्स टू. इफ यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट्स यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट्स, बिकॉज आई डोंट नो अबाउट व्हेन वी विल बी अपलोडिंग द पीडीएफ्स, बट इफ यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट्स टू. यस, ओके, ठीक है. बताएंगे अभी. आपने अभिषेक रावल ब्रांच और राणा ब्रांच, दो बार ब्रांचेस के बारे में सुना है? खेम खुमान सुना है? उनका रेफरेंस है ये, ठीक है. चलो बताइए. बढ़े आगे. चलो अबाउट अलर्ट, ठीक है. फाउंडेशन स्टोन ऑफ आहार, नौकरशाही व्यवस्था, वृह टेम्पल का निर्माण, ठीक है. चलो करेक्ट, काफी कुछ जानते हो. मैं बता देती हूं अल्लू रावल इनका नाम. मैम आप पढ़ाते हो उसमें सब क्लियर होता है, डाउट ही नहीं होता, आपको ये पूछने की जरूरत ही नहीं है. अरे थैंक यू, थैंक यू कुलदीप, थैंक यू. Now after Allu Rawal, one two facts are there. What are those facts? ठीक है. तो सबसे पहला fact is, first fact that we need to get over here is that he made Ahar as the second capital. Right? Correct. He constructed Vishnu temple. जो अभी आपने लिखा मैम कौन सा temple है? At Ahad, जिसका नाम क्या था? वृह मंदिर. जिसका नाम क्या था आपके? वृह मंदिर. He established what? नौकरशाही को क्या कहते हैं?
ब्यूरोक्रेसी, राइट? एग्जैक्टली, यस एग्जैक्टली, ही गेव बर्थ टू द ब्यूरोक्रेसी टू. व्हाट एल्स डू वी नो अबाउट हिम? व्हाट एल्स डू वी नो अबाउट हिम? व्हाट वाज द नेम ऑफ हर वाइफ? एग्जैक्टली, शी मैरिड अ हून ट्राइब प्रिंसेस. हून ट्राइब प्रिंसेस हरिया देवी, जो क्या थी, इनकी वाइफ थी. ठीक है, नाउ बाय मैरिंग हरिया देवी, इट वॉज स्टेटेड वॉट, दैट देयर वॉज द अडैप्टिव नेचर ऑफ मेवाड़. मेवाड़ रिजिड नहीं था उस टाइम तक. आज अगर आप देखोगे मेवाड़ के लिए एक बहुत अच्छी चीज बोली जाती है, एक बहुत क्लियर चीज बोली जाती है, मेवाड़ियों के रिश्ते मेवाड़ में ही होते हैं. मेवाड़ियों के रिश्ते मेवाड़ में ही होते हैं, राइट? सो व्हाट वी कैन अंडरस्टैंड ओवर हियर दैट एट दैट मोमेंट मेवाड़ वाज नॉट रिजिड एट ऑल. दे वर ऑफ द अडैप्टिव नेचर. एंड व्हेन वी विल मूव अहेड वी विल गेट टू नो दैट हाउ मेवाड़ी इज मैरिड द रीजन ऑफ इन द रीजन ऑफ मारवाड़. How they had the marriage alliances with the Bundi, Hadis, Hadas, and how they had the marriage alliances with the Hun tribe too. ठीक है? आया समझ में? हाँ जी. तो अभी now what we can note over here, again please take the screenshots. I won't be able to remember. मैं बार बार नहीं बोलूंगी. Screenshots लेते रहिएगा. ठीक है? अल्लू रावल, हमें इनका ओरिजिनल नेम पता चलता है. इन्हें हमें ये एक चीज पता चलती है कि आहार से पहले, देखो आहार से पहले की कैपिटल जो फर्स्ट कैपिटल हम कंसिडर करते हैं, प्लीज नोट दैट कैपिटल ऑल्सो डाउन, क्योंकि ये कंफ्यूजन बच्चों में अक्सर जब पढ़ते हैं तब आता है कि चलो आहार अगर इन्होंने सेकेंड कैपिटल बनाई तो फर्स्ट कैपिटल क्या थी मेवाड़ की, तो दैट वॉज नागदा. दैट वॉज नागदा. इज दिस क्लियर? डिक्लेयर्ड आहार एज अ सेकेंड कैपिटल. एब्सोल्युटली अभिषेक, दैट वॉज हैज बीन मेंशनड ओवर हियर. मारवाड़ में भी तो किए रिश्ते इन्होंने, किए ना, तभी तो बोल रही हूँ कि अभी क्या कहा जाता है मेवाड़ियों के लिए कि वो बहुत रिजिड हैं. ठीक है, जैसे अगर मैं बताऊँ, इंटरकास्ट मैरिजेस, इंटर रिलीजन मैरिजेस, ये अभी हम लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं. इन दी एंशंट एराज हम अगर बात करें, मतलब ये अभी हम रिजिड हो रहे हैं. एंशंट एराज में ये चीज़ें नहीं चलती थी. आप रतन सिंह जी की बात कीजिए, पद्मावत की बात कीजिए, उनको थोड़ी पता था कि उनकी शादी सेम उनसे नहीं होगी, राइट? सीपी भाटी, अ वेरी गुड मॉर्निंग. नागदा वॉज द फर्स्ट कैपिटल एंड देन लेटर ऑन आहार वॉज मेड एज द सेकेंड कैपिटल ऑफ द मेवाड़ ब्लॉक. एंड वाई डिड ही मेड द सेकेंड कैपिटल? टू इंक्रीज द मर्चेंडाइज सेक्टर. इन्होंने क्या इंक्रीज करना था? मर्चेंट सेक्टर इन्हें ग्रो करना था. इनको पता चल गया था कि अगर यूरोपियन इन्वेजन्स हो रहे हैं तो उन यूरोपियन इन्वेजन्स का एक रेलेवेंस डायरेक्ट है कि अगर हम हमारी ट्रेड संभाल लेंगे तो हमें कोई कभी कॉन्कर नहीं कर पाएगा. अगर हमारी ट्रेड कमांड होगी देन नोबडी वुड बी एबल टू कॉन्कर अस. इज दिस मच क्लियर टू यू? फेमस ट्रेडिंग सेंटर इन इज एज, एब्सोल्युटली ट्रू, करेक्ट. तो मैंने आपको वही चीज बोली, मर्चेंट और ट्रेड से इनका रिलेशनशिप था. प्रमोटेड ट्रेड, ही प्रमोटेड ट्रेड या ट्रेडिंग कह सकते हैं, पर ट्रेडिंग को अक्सर लोग स्टॉक मार्केट से कंसिडर करते हैं. मैं ट्रेड की बात कर रही हूँ, गुड्स के एक्सचेंज, गुड्स एंड सर्विसेज के एक्सचेंज की बात मैं यहाँ पे कर रही हूँ. क्या क्लियर है इतना? कैन आई गेट अ थम्स अप इन द कमेंट सेक्शन? अलर्ट से एसोसिएटेड कोई डाउट है पहले स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपका मिस नहीं हो कुछ भी, और बाद में अगर कोई पॉइंट याद नहीं आए तो मुझे बता देना. यस हाँ जी, यस, एनीथिंग दैट यू वुड वॉन्ट टू मेंशन ओवर हियर? ठीक है, ताम्रवती नगरी आहार, बिल्कुल करेक्ट. दैट वी विल बी डिस्कसिंग इन दी एंशियंट सिविलाइजेशन. नाउ हर एक चीज का बिलीफ हर एक जगह पे हमें मिलता है. एज वी गेट टू नो अबाउट दी गुहिल वंश इन दी सामोली इंस्क्रिप्शन. आपको पता है गुहिल, गुहा, आदित्य, इन सब के बारे में आपके सामोली इंस्क्रिप्शन में मेंशन है. तो आहार के, अलर्ट के बारे में कौन सा इंस्क्रिप्शन है जो आपको बताएगा दैट अलर्ट was associated with this tax structure.
अलर्ट एस्टैब्लिश द ब्यूरोक्रेसी, ही मेड आहार इट एज इट सेकेंड कैपिटल. ये सारी चीजें आपको कौन सी बुक में या कौन से इंस्क्रिप्शन से पता चलती है, कौन बता सकता है? यस, डू यू नो अबाउट इट? बिकॉज दैट इंस्क्रिप्शन बेस्ड क्वेश्चन आर इंपॉर्टेंट, राइट? गो टू नेक्स्ट. चलो ठीक है, ठीक है, कूल. आई विल बी मेंशनिंग द पॉइंट डाउन. We have read about the Sameshwar temple inscription, which is also associated with the Mewar region only, right? Sameshwar temple inscription. This is written in the Sanskrit language. Written by whom? How many of you have seen Conjuring 2? Conjuring, the Conjuring 2, किसने देखी है? The Conjuring 2 किसने देखी है? चतुर सिंह, बोथ द ऑप्शंस आर करेक्ट. सारनेश्वर, सामेश्वर, इनको दोनों ही नाम से जाना जाता है, ठीक है? सारनेश्वर टेम्पल भी कह सकते हैं आप, सामेश्वर टेम्पल भी कह सकते हैं, ठीक है? दैट वाज एसोसिएटेड विद द विष्णु ओनली. वैष्णविज्म वाज फॉलोड ओवर हियर, राइट? यस. नाउ कॉन्जरिंग टू, वी हैव सीन वन थिंग, वो एंड में एक नाम लिखती है. देखिए किसी ने कॉन्जरिंग टू? मेरा तो याद कराने का तरीका यही है. एंड में वो एक नाम लिखती है कॉपी के ऊपर, उसको एक कॉपी में एक नाम याद आता है. वो नाम क्या होता है कॉन्जरिंग टू में? जो वो मतलब एक कह सकते हैं कि एक जो स्पिरिट होती है, नेगेटिव स्पिरिट, उसका नाम क्या होता है? उसका नाम क्या होता है? देखिए, नहीं देखी? वलाक. वो गुस्से में लिखती है कॉन्जरिंग टू में वलाक, VALAK. वट वी नीड टू लुक ओवर योर इज रिटन बाय होम? रिटन बाय वलाक, VALAK, ठीक है? एंड कायस्थ पाल. अब इस सारनेश्वर सामेश्वर से हमें क्या पता चलता है? सारनेश्वर टेम्पल इंस्क्रिप्शन से हमें क्या चीज पता चलती है? कोई बताएगा क्या पता चलता है हमें इससे? दैट देयर वर ट्रेड रिलेशनशिप्स, देयर वर ब्यूरोक्रेसी, देयर वॉज दिस एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द सेकेंड कैपिटल, राइट? इज दिस मच क्लियर? कोकोमेलन मस्ती, अ वेरी गुड मॉर्निंग, नाइस नेम. एनावल, एनावल मैंने नहीं देखी है, ठीक है? उसमें मेरे को डर लगता है. मिशन आ रही है, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू द क्लास, अ वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द क्लास. कृष्णा ढाका, अ वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द क्लास. आई होप यू गाइस आर एंजॉयिंग दिस सेशन. बोरिंग तो नहीं लग रहा? सुबह सुबह मैम हिस्ट्री पढ़ाना शुरू कर दिया, नींद नींद आ रही है, ऐसा तो नहीं? ये भाई, हाँ ये नोट कर लेना, सारनेश्वर टेम्पल इंस्क्रिप्शन संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया था, विलाक और कायस्थपाल ने लिखा था, और इसके ऊपर आपका समझ में आ गया. यस, चलो एज वी हैव कंप्लीटेड विद द अल्लट एंड बप्पा रावल, इफ यू हैव एनी डाउट्स, नॉट जस्ट विद द कंटेंट दैट वी आर डिस्कसिंग बट विद एनीथिंग एल्स, देन यू कैन लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन. इंग्लिश में अच्छा एक्सप्लेन करे हो मैम, हिंदी वालों को प्रॉफिट होगा. थैंक यू अगेन. जी थैंक यू सो मच. क्या कह रहे हैं आप? नोट्स, नोट्स कैसे बनाने हैं? ओके, नोट्स कैसे बनाने हैं? कुलदीप देखो, सिंपल सी चीज है, जब भी पढ़ो एक चीज याद रख के पढ़ना, नोट्स दिमाग में बनने चाहिए. बप्पा रावल बीच में लिखा होता, अगर मैंने 6 पॉइंट एक पेज पे लिखे हैं तो वो 6 पॉइंट अगर आंख बंद करो तो वो आंखों के सामने पिक्चर आ जानी चाहिए. इस तरह से लिखना, इस तरह से लिख कर आना, राइट? इज दिस मच क्लियर टू यू गाइज? प्लीज लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन. इफ यू हैव एनी डाउट्स कि मैम अभी हमने प्रिपरेशन शुरू की है, अब हम कहां से शुरू करें, तो वो आप पूछ सकते हो. 2 मिनट का टाइम आप लोगों के पास में है. नेक्स्ट इज शक्ति कुमार. नो, वी आर नॉट डिस्कसिंग अबाउट शक्ति कुमार राइट नाउ. यस,
नाइट में लेट सोती हूँ, सुबह लेट ही उठती हूँ, बट आज आपकी क्लास के लिए जल्दी उठ गई। ठीक है जी। हाँ जी, ओके, कूल। इफ यू डोंट हैव एनी डाउट्स देन वी विल बी मूविंग अहेड, राइट? या मिशन आर एस, आई गेव दैट। अभी हम इस पे आ जाएं, अगर ये क्लास मुझसे एसोसिएटेड नहीं है तो। अब अगर इतना हो गया है तो हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे जैत्र सिंह। कौन आते हैं नेक्स्ट? जैत्र सिंह, राम बैरवा जी, वेरी गुड मॉर्निंग। जयपाल गुर्जर, अ वेरी गुड मॉर्निंग। यस, नेक्स्ट कम्स दी जैत्र सिंह। जैत्र सिंह के ऊपर क्वेश्चन आ रखा है आरएएस के अंदर। अब वो क्वेश्चन क्या है लिख लेना। देखो मैं ये चाहती हूं कि क्वेश्चन निकलने भी चाहिए और प्रीवियस ईयर के भी हमें पता होने चाहिए। बैटल ऑफ बुटाला इन 1234 AD। अच्छा, बैटल ऑफ बुटाला का जो फैक्चुअल कंसेप्ट है, एक चीज याद रखना, देर हैव बीन डिफरेंट बुक्स विद डिफरेंट नेम्स गिविंग दिस ईयर एज डिफरेंट। लाएंगे लाएंगे सोनू जी, जल्दी लाएंगे, ठीक है? बैटल ऑफ बुटाला के ऊपर क्वेश्चन आया था। हाँ, बुटाला का युद्ध, बिल्कुल करेक्ट। तो इसके ऊपर क्वेश्चन ये आया था कि कब लड़ा गया था। काफी बुक्स में इसको 1220 का रेफरेंस भी दे रखा है, काफी बुक्स में 1224 का रेफरेंस दे रखा है। करेक्ट ईयर वुड बी 1234, राइट? करेक्ट ईयर वुड बी नॉट एनी अदर ईयर बट 1234। विल यू बी राइटिंग दिस पॉइंट डाउन? अगर इसके अलावा कोई और ऑप्शन आता है तो हम क्या लगाएंगे इसमें? हम बोलेंगे कि ये क्वेश्चन गलत है, हम ऑब्जेक्ट करेंगे और पक्का है बोनस मार्किंग मिलेगी, ठीक है? हाँ जी, कितनी देर से चल रही है? मेरे हिसाब से क्लास 8 बजे शुरू हो गई थी, 8:02 पे, तो 1 घंटे से ऊपर तो हो गया है, 1 घंटा तो हो ही गया है कम से कम, ठीक है? चलो, जैत्र सिंह, अब बैटल ऑफ भूताला, दिस वॉज फॉट बिटवीन हुम एंड हुम? अंडरस्टूड है मैम, जैत्र सिंह तो होंगे ही, अगर उनके रेफरेंस में है तो जैत्र सिंह तो होंगे ही, बिल्कुल है जैत्र सिंह। इनके अगेंस्ट में कौन है? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश वॉज दी सुल्तान ऑफ दिल्ली एट दैट मोमेंट, राइट? वी कैन कंसिडर दिस पीरियड टू बी दी दिल्ली सल्तनत पीरियड, राइट? रिजल्ट क्या निकल के आया बैटल ऑफ बुटाला का? जैत्र सिंह वर्सेज इल्तुतमिश, एब्सोल्युटली ही डिफीटेड दी टर्क किंग इल्तुतमिश, बिल्कुल सही। जैत्र सिंह वन, तब हम क्या कर सकते हैं अगर ये जीत गए हैं तो? ही वन। अब वन के बाद में क्या कोई एक्शन होता है क्या? बेचारा जीत गए हैं तो वन के बाद क्या एक्शन होगा? गुलाम वंश के थे इल्तुतमिश, ठीक है, एब्सोल्युटली ट्रू, एब्सोल्युटली ट्रू। व्हेनेवर वी टॉक अबाउट इल्तुतमिश वी कंसिडर दैट ही वॉज नॉट अ वेरी, सॉरी आई विल कम टू द इंस्टीट्यूट, डू यू हैव एनी डाउट्स विद दैट मिशन आर एस? यस, हाँ जी बताइए। ही वॉन दिस पर्टिकुलर बैटल, वट वॉज द रिजल्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर बैटल? ये जीत तो गए, जीतने के बाद इस बैटल का रिजल्ट क्या था, कोई बता सकता है? कोई बता सकता है? यस, एब्सोल्यूटली अभिषेक, बिल्कुल करेक्ट। नाउ द कैपिटल वॉज नॉट नागदा बट द मेजर कैपिटल वॉज नाउ चित्तौड़। तो इस वॉर का इंपैक्ट क्या आता है वो देखना। आफ्टर ही वन द बैटल, इंपैक्ट देखना और लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। चित्तौड़ वॉज मेड एज द न्यू कैपिटल
ऑफ मेवाड़। अब अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन दूं, यहीं पे ही पूछ लेती हूं, या क्वेश्चन नहीं, इसको ये समझ लेना कि ये क्या है, एक एक सॉर्ट ऑफ आपके लिए प्रोमिनेंट चीज है जो एग्जाम में पूछी जा सकती है। बप्पा रावल के टाइम पे नागदा कैपिटल थी, अल्लट ने नई कैपिटल इंक्रीज करी आहाड़, जो कि सेकंड कैपिटल मानी गई नागदा के अलावा, और चैत्र सिंह के टाइम पे चित्तौड़ आपकी कैपिटल हो गई। तो देयर कैन बी क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दिस, राइट? एग्जैक्टली, ही कंस्ट्रक्टेड द रैमपैट फोर्ट। अब ये क्या होता है, रैमपैट ऑफ द फोर्ट या रैमपैटिंग क्या होती है? सपोज फॉर एग्जाम्पल दिस इज द फोर्ट, दिस इज द फोर्ट स्ट्रक्चर, राइट? नाउ यू विल सी अराउंड इट अ कंस्ट्रक्शन वॉल इज बींग प्रिपेयर्ड, दैट इज वॉट, दिस इज द रैमपैटिज्म, दिस इज द रैमपैटिज्म, राइट? इज दिस ओके? आर यू अवेयर टिल हियर? जैत्र सिंह तक समझ में आ गया है? जैत्र सिंह तक समझ में आ गया है? बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी जो जैत्र सिंह तक हमने डिस्कस करी है। जैत्र सिंह तक जो भी चीजें थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी जो हमने डिस्कस करी है। नाउ हु कम्स आफ्टर दी जैत्र सिंह? परकोटा कह सकते हो, बिल्कुल परकोटा इसे आप कह सकते हो, कि किसी भी एक फोर्ट के अराउंड आपकी वॉल्स का कंस्ट्रक्शन, ताकि जो आपके इन्वेडर्स हैं वो डायरेक्टली फोर्ट पर अटैक ना कर सके। करेक्ट, परकोटा। चलो इतना क्लियर है, अब आगे देखो, क्योंकि आपने जैत्र सिंह तक देख लिया है तो भैया जरूरी है क्या कि सिर्फ जैत्र सिंह तक ही आए? अब जैत्र सिंह के बाद में कई बुक्स में सीधे रतन सिंह दे रखा है, जैत्र सिंह के बाद में कई बुक्स में सीधे रतन सिंह दे रखा है। आपको क्या लगता है क्या आना चाहिए आफ्टर जैत्र सिंह? व्हाट शुड बी द नेक्स्ट पॉइंट दैट शुड कम? अच्छा, प्रीवियस वालों का स्क्रीनशॉट ले लिया है सोनू? स्क्रीनशॉट ले लिया है? यस सोनू, स्क्रीनशॉट ले लिया है? यस हाँ जी, हाँ जी। चैत्र सिंह के बाद कौन आएंगे, कौन बताएगा? रतन सिंह आएंगे? अभिषेक जी कह रहे हैं कि मैम तेज सिंह आएंगे, ठीक है। वो गाना सुना है आपने, आईएएस एस्पायरेंट, मेरी मर्जी है ना, मैं अपनी शादी में ना जाऊं, है ना, सेम वे। व्हाट विल कम नेक्स्ट आफ्टर दिस पर्टिकुलर रूलर जैत्र सिंह ऑफ मेवाड़? रण सिंह जी रह गए शायद, रण सिंह जी के दो पुत्र थे, शेम सिंह जिन्होंने मेवाड़ की रावल शाखा, और राहब सिंह ने सिसोदिया शाखा। बीच वाले इंपॉर्टेंट नहीं है मैम। क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है कृष्ण ढाका? मैंने आपसे सिंपल पूछा कि हमने देखा जैत्र सिंह के बारे में, ठीक है, जैत्र सिंह के बाद कौन से दो रूलर्स थे जो इंपॉर्टेंट है, बताइए बताइए। रागवा छिवि जनपद, ये तो बहुत पुरानी चीज हो गई, बहुत पुरानी चीज हो गई। यस, तो हम बात करेंगे किसकी? इधर वी कैन नेम दिस रूलर एज रण सिंह, इन सम बुक्स ही इज मेंशनड एज करण सिंह, इन सम बुक्स ही इज मेंशनड एज करण सिंह। नाउ ही हैड टू सन्स, ही हैड टू सन्स, राणा हमीर आएगा, हमीर सिसोदिया के बारे में भी बात करेंगे। हाँ जी, अच्छा मैम लिख रही हूं, उस टाइम एक पॉइंट रह गया था, ठीक है ठीक है। रण सिंह के बाद अब हम क्या देखेंगे? समर सिंह जी भी आएंगे, S19 राजस्थान। अभी तो रण सिंह के बारे में बात कर रहे हैं, करण सिंह के बारे में बात कर रहे हैं, इनके दो बेटे थे,
इनके दो बेटे थे, उनके बारे में बात करनी है पहले, और उनसे बात करने के बाद में हम समझेंगे कि किस तरह से तेज सिंह जी आए, तेज सिंह जी के बेटे समर सिंह जी, समर सिंह जी के बेटे दो बेटे रतन सिंह और आपके कुंभकर्ण, क्यों कुंभकर्ण नेपाल चले गए, ऑल दैट वी विल बी डिस्कसिंग। बट बिफोर दिस टेल मी व्हाट वर द नेम्स ऑफ दिस रूलर करण सिंह टू सन, मेघ जनजाति के कारण मेधपत। हाँ बिल्कुल करेक्ट है, पुराना हो गया है, आप अपनी क्लास को थोड़ा सा आगे कीजिए, थोड़ा सा आगे कीजिए, आप थोड़ा सा आगे कीजिए। ठीक है, इट वॉज खेम सिंह, राहब सिंह, ही वॉज एसोसिएटेड विद दी राणास और सिसोदियास, ही वॉज एसोसिएटेड विद दी रावल्स, राइट। वेन वी टॉक अबाउट करण सिंह, हिज टू सन्स वर एसोसिएटेड, शेम नहीं है, वो खेम सिंह है, खेम सिंह है और राहब सिंह है। इन्होंने प्रोग्रेस नहीं की कुलदीप, लेकिन एक चीज आ सकती है एग्जाम्स एसोसिएटेड, दैट हु एस्टैब्लिश्ड दी पर्टिकुलरली रावल क्लैन, रावल सब क्लैन एसोसिएटेड विद दी गुहिल्स। तो गुहिल्स के ही रेफरेंस में ये रावल्स और राणाज और सिसोदियास की बात हम करते हैं, तो राणाज और सिसोदियास का रेफरेंस आपका आता है राहब से, और आपके सॉरी राणा का रेफरेंस और सिसोदियास का रेफरेंस आपका आता है राहब से, रावल का रेफरेंस आता है आपका खेम से। ठीक है, इतना क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर के बारे में, अब कौन आएगा, एक सेकेंड। ठीक है, हाँ इसका लिखना है किसी को या स्क्रीनशॉट लेना है इस वाले पेज का, सोनू? हाँ जी, कोई बात नहीं सूर्या, मैंने बता दिया, खेम सिंह है वो, खेम सिंह है वो, शेप नहीं है। हम कई बार क्या करते हैं, वो के एस एच ई एम लिखा हुआ आता है ना, तो कई बार मिस प्रिंटिंग के चक्कर में, ट्रांसलेशन के चक्कर में करेक्शन हो जाते हैं। ठीक है, हाँ हाँ जी, ठीक है, सो दिस इज द करेक्ट आंसर, खेम सिंह एंड राहब सिंह। ठीक है, राहब सिसोदिया और खेम सिंह, इतना क्लियर है। वेरी गुड मॉर्निंग विनोद, वेरी गुड मॉर्निंग, यस कैप्टन अक्षय, वेरी गुड मॉर्निंग। चलो ठीक है, हु इज नेक्स्ट, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, राहुल पिंडी, रावल पिंडी गया। आप एच एस पटवारी, आप अपनी क्लास को थोड़ा सा आगे कीजिए, आप अपनी क्लास को थोड़ा सा आगे कीजिए, आप बहुत पीछे चल रहे हैं। अच्छा, तेज सिंह जी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, अगर तेज सिंह जी नहीं आते डिटेल में बुक्स में, तो मैं आधी कहानी नहीं पता चलती, राइट। रण सिंह जैत सिंह का सन है मैम, अलट के बाद कुछ गुहिल रूलर्स आते हैं। अब इसमें क्या होता है, आपके मतलब डिफरेंट रूलर्स किस तरह से आ जाते हैं, जो मैं रूल कर रही हूं, मेरी चाचा का या ताऊजी का बेटा बीच में ही आ जाएगा मेरे रूल के बाद में, तो हायरार्कियल सिस्टम अभी तक फॉलो नहीं हो रहा था, बाद में जाके हायरार्कियल सिस्टम भी एस्टैब्लिश करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इनको जो है, ये डिफरेंट डिफरेंट रूलर्स हैं। टाइम पीरियड देखना आप इनका, जैत्र सिंह का टाइम पीरियड देखो 1250 पे खत्म हो रहा है, और तेज सिंह आ रहे हैं 53 में, तो लीप भी तो है, उस लीप में कोई ना कोई फॉरेन इन्वेजन हुआ होता है, कोई ना कोई बड़ी वॉर हुई भी होती है। ठीक है, यस ओके, सो नाउ कम्स तेज सिंह। एनी फैक्ट दैट यू नो अबाउट तेज सिंह अपार्ट फ्रॉम कि मैम इनके बेटे ये थे और इनके दोहते ये थे, इनके पोते ये थे, इसके अलावा कोई फैक्ट पता है? कोई बच्चा एक बार एच एस पटवारी को मेंशन करके लिखना एक बार कि वो अपनी क्लास को थोड़ा आगे करें, वो पीछे चल रहे हैं बहुत।
एक तो कंटिन्यू बोलते बोलते गला बैठ जाता है। ठीक है, वन फैक्ट दैट वी हैव इज एसोसिएटिंग विद द तेज सिंह, दैट मैम ही वाज कंसिडर्ड विद द ससोदिया क्लान, ओके, टाइटल्ड हिमसेल्फ एज द परम भद्रक, महाराजा धीराज, करेक्ट। टाइटल्स विच वर एसोसिएटेड विद तेज सिंह, ही वेट विच ही गेम हिमसेल्फ, महाराजा धीराज, परमेश्वर, परम भद्रक, कौन कौन से टाइटल्स दिए इन्होंने? परम भद्रक, परम ईश्वर, कुछ टाइटल्स थे जो इनसे एसोसिएटेड थे जो इन्होंने अपने आप को दिए, राइट? यस, गुड मॉर्निंग सुदर्शन, गुड मॉर्निंग। यस गाइस, प्लीज एक रिक्वेस्ट है, एचएस पटवारी को मेंशन करो कि वो क्लास को आगे करें, वो पुराने क्वेश्चंस के आंसर्स दे रहे हैं। जो भी है एक बार, अदरवाइज लेट मी डू दैट। हाँ जी, हाँ जी, गुड। कुछ टाइटल्स इन्होंने अपने आप को दिए, राइट? व्हाट एल्स डू यू नो अबाउट तेज सिंह? पीपल ओनली रेफर टू मैम, तेज सिंह सन वाज समर सिंह, समर सिंह हैड टू सन्स, इट वाज रतन सिंह एंड अदर थिंग। हाँ जी, सो नाउ व्हाट इज द रेफरेंस ओवर हियर? वाइफ ऑफ तेज सिंह, क्वीन तेज सिंह इज बीइंग रेफर्ड ओवर हियर। उन्होंने एक कंस्ट्रक्शन कराया, किसका कंस्ट्रक्शन कराया उन्होंने? श्याम टेंपल का कंस्ट्रक्शन कराया। श्याम पार्श्वनाथ टेंपल, एंड चित्तौड़, कंस्ट्रक्टेड बाय क्वीन ऑफ तेज सिंह, राइट? यस राइट। मैम क्या इतना ही है? नहीं जी, आप टेबल समझो, आप समझो फैमिली क्लैन, आप समझना है क्या फैमिली क्लैन? वो जो हमें याद है ना, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, फर्स्टली वी विल रेफर टू तेज सिंह, टाइम पीरियड यहां लिख लेंगे, ठीक है? 1253 टू 1273 एडी, राइट? फॉलोड बाय हूम? समर सिंह, समर सिंह हैड टू सन्स, फर्स्ट वॉज द कुंभकर्ण, कुंभकर्ण सिंह हु माइग्रेटेड टू नेपाल, एंड द अदर वन वॉज
रतन सिंह, रूल्ड फ्रॉम 1302 टू 1303. गुड मॉर्निंग दिनेश आईएएस, अ वेरी गुड मॉर्निंग रोहन, अ वेरी गुड मॉर्निंग कुंभकरण एंड रतन सिंह. बिल्कुल मुकुंद जी, क्या हो गया? यस, इज दिस मच क्लियर? तेज सिंह जी के बेटे थे समर सिंह, जिन्होंने 1272 से 1302 तक रूल किया. समर सिंह जी के दो बेटे आए, कुंभकरण सिंह हु माइग्रेटेड टू नेपाल, और दूसरे आए रतन सिंह, जिन्होंने आपके मेदपत, दैट्स टुडेज मेवाड़ पर रूल किया. अब ये रतन सिंह कौन से हैं? ये पद्मावत वाले हैं, राइट? सो वी नीड टू लुक एट दिस पर्सपेक्टिव एंड दिस पर्सन इन वेरी डिटेल. पर्वत सिंह जी, अ वेरी गुड मॉर्निंग, अ वेरी गुड मॉर्निंग. यस कुलदीप जी, ठीक है. दिल्ली के सुल्तान नसरुद्दीन महमूद के समय की बात है, ठीक है, उसका उल्लेख वीर विनोद में मिलता है. एच एस पटवारी जी, प्लीज क्लास को थोड़ा आगे कीजिए, आप बहुत पीछे चल रहे हैं. वीरेंद्र चौहान, अ वेरी गुड मॉर्निंग. पद्मावती को भी लेकर आए? जी बिल्कुल लेकर आएंगे. रामचंद्र जी, इट इज विजिबल, इट इज विजिबल, कूल. नाउ कम्स द रूलर रतन सिंह. He reigned from 1302 to 1303. Now, what facts do you know about Ratan Singh Ji? Please start mentioning in the comment section. Ratan Singh Ji के बारे में जो भी facts आपको पता हैं, वो सब आप फटाफट से comment section के अंदर लिखना शुरू कर दीजिए, जल्दी जल्दी से. हाँ जी, उपाधियां बता दी है एच एस पटवारी, back previous करे class को, उपाधियां बता चुके हैं हम बप्पा रावल की सारी. पंकज, वेरी गुड मॉर्निंग. चलिए रतन सिंह पर आते हैं. रतन सिंह से एसोसिएटेड सबसे पहली तो चीज, इन्होंने जो मेदपत रीजन है उसे काफी अच्छे से रूल किया. मेदपत, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट मेदपत, वी नीड टू रेफर दैट इट्स टुडेज डे मेवाड़, प्रेजेंट डे मेवाड़, राइट. गंधर्व सेन कहां के रूलर थे? गंधर्व सेन कहां के रूलर थे? Yes, C.P. Bhati, the first sack of Mewar took place during his reign. Exactly, the first sack of Mewar, or specifically Chittor, took place during his reign. Very nice. First ever Kesariya, absolutely correct. So we can write this point down. फर्स्ट वो साख के रेफरेंस में आ गया है, केसरिया प्लस जौहर. एक चीज समझना यहां पे, वेन एवर वी टॉक अबाउट केसरिया एंड जौहर, दे आर कंबाइंडली नोन एज साख, ठीक है. पहला साख, लास्ट किंग ऑफ द रावल ब्रांच, ओके करेक्ट. लास्ट किंग ऑफ द रावल ब्रांच, राणा रतन रावल सिंह, राइट करेक्ट. व्हाट एल्स, क्यों इंपॉर्टेंट है इनका रेन? मुझे तो नहीं पता. समय बलवान ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था क्या? यस. What was the relation of Mirabai to Ratan Singh? We will be looking to that, right, Ramchand ji? Class में थोड़ा time है ना continue करने में. अभी तो हमने शुरू किया है. अभी तो रतन सिंह आए हैं. पद्मिनी आएंगी. पद्मिनी के बाद में आपके बाकी लोग आएंगे. पद्मिनी के बाद खिलजी रूल आएगा. हमीर सिसोदिया आएंगे. मालदेव साहब आएंगे. मूछाड़ा मालदेव. Then after मूछाड़ा मालदेव, we will have a look at why this reign turned into a war. Yes. अलाउद्दीन खिलजी इज अटैक, ओके ठीक है, गुड पॉइंट, गुड पॉइंट. अलाउद्दीन खिलजी इज अटैक. यस हां जी, अरे क्या चलो कोई नहीं. हां जी, अलाउद्दीन खिलजी इज अटैक. यस, नेक्स्ट पॉइंट. हाँ,
अच्छा इनके बच्चे की वाइफ होगी, कोई बात नहीं, अभी तो आप मेरे को इतना बता दो कि यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है. यस, व्हाट वाज द इंपॉर्टेंट थिंग्स एसोसिएटेड विद ही रतन सिंह एंड व्हाट वर द रीजंस व्हाई ही हैड अ वॉर विद रतन सिंह. यस, हाँ, एनी पॉइंट्स दैट यू रिमेम्बर अबाउट हिम? चित्तौड़ का नाम खिजरबाद कर दिया था अपने बेटे खिजर खां के नाम पर. बहुत बात की बात है, बहुत बात की बात है. अटैक इन 1303, फैक्ट, गुड फैक्ट. अटैक इन 1303, गुड फैक्ट. राघव चेतन रोल, वेरी नाइस, वेरी नाइस. पर्वत सिंह जी, वेरी नाइस. द रोल ऑफ राघव चेतन बींग द कल्प्रिट इन दिस पर्टिकुलर वॉर. गोरा बादल जैसे वीर, द एपिक्स ऑफ गोरा बादल, वेरी नाइस. जिन्होंने मूवी देखी है उन्हें ही पूरा रेफरेंस आ जाएगा. मालदेव रूपाड़े आएंगे ना, बिल्कुल आएंगे रामचंद्र जी. सबसे बड़ा और सबसे पहला साक, बिल्कुल करेक्ट. राघव चेतन रोल, एब्सोल्युटली करेक्ट पर्वत सिंह जी, बिल्कुल करेक्ट. द रोल ऑफ राघव चेतन, व्हाई वाज राघव चेतन बीइंग अ डिप्लोमैट एंड व्हाई ही वेंट टू अलाउद्दीन खिलजी, डिपिक्टेड एवरीथिंग अबाउट द ब्यूटी ऑफ पद्मावती, द स्ट्रैटेजिक रिलेशनशिप, द स्ट्रैटेजिक लोकेशन ऑफ चित्तौड़. ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है. चलो इतना एक बार फटाफट से स्क्रीनशॉट लो, इसके बाद आपको ये बताती हूँ कि इस रीजंस के, मतलब इस वॉर के रीजंस क्या कहते हैं. आमिर खुसरो एंड मालिक कफूर, ठीक है. आमिर खुसरो, ठीक है. हाँ जी, हाँ जी. शासक एम्बिवियस थे, ठीक है. शासक जो थे वो एम्बिवियस थे, ठीक है, ठीक है. करेक्ट, करेक्ट. यस, यस. ओके, तोता तक फेमस हो गए, हीरामन तोता. मैम बहुत शासक एमबीबीएस थे मोहम्मद चायसी, ठीक है. चलो बहुत सारे फैक्ट्स आ गए हैं, अब उन सबको नोट डाउन कर लेते हैं. इसका स्क्रीनशॉट हो गया, स्क्रीनशॉट हो गया. मूविंग अहेड, सबसे पहले तो व्हेनेवर वी विल डिस्कस, वी विल डिस्कस दैट व्हाई वाज दिस 1303 अटैक बाय अलाउद्दीन इंपॉर्टेंट. Why was this attack by Alauddin Khilji very important for us? सबसे पहले the strategic location of Chittor. Now why? What was this strategic location? Can you please mention? Strategic location क्या थी? मोहम्मद जायसी, मलिक कफूर, सबके बारे में देखोगे, आमिर खुसरो के बारे में देखोगे, देखोगे. सोनू अभी बताती हूँ, ठीक है, अभी बताती हूँ. लेट्स जस्ट टेक दिस क्लास अहेड. बट क्या एक एक का स्ट्राइक करना सही था, क्योंकि कितनी जनधन हानि होती है. क्या एमबीएस होना पूरी तरह सही था तत्कालीन समय में? नहीं था सही, नहीं था. द स्ट्राइक अटैक दैट अलाउद्दीन डिड ऑन दिस चित्तौड़ वॉज नॉट एब्सोल्यूट करेक्ट एक्शन इन द हिस्ट्री. राइट, यस. खजाना ए अलाइफ फारसी भाषा के अंदर आमिर खुसरो की, जिसके अंदर हमें ये पता चलता है दैट अलाउद्दीन खिलजी अटैक्ड, एब्सोल्युटली ट्रू. हरिओम गुजर, वेरी नाइस फैक्ट. खिलजी किल्ड मलिक कफूर, राजगुरु, चकवे. ओके, ठीक है. ओके, नाउ स्ट्रैटेजिक लोकेशन ऑफ चित्तौड़, एज इट वॉज नियर टू मालवा एमपी एंड गुजरात. तो सबको क्या लगता था, जो चित्तौड़ पे रूल करेगा वो मालवा और गुजरात दोनों पे रूल करेगा. राइट, देयर वॉज दिस एग्जैक्टली द मैसिव मैसेकर. बिल्कुल लिख लो ये पॉइंट, मैसिव मैसेकर, वेयर ऑलमोस्ट 30,000 पीपल वर किल्ड बाय अलाउद्दीन. करेक्ट, बिल्कुल राइट. सो नाउ अलाउद्दीन के साथ में ये वॉर हुआ. सोनू प्लीज पे अटेंशन टू आई एम एक्सप्लेनिंग के साथ क्या होता है, ठीक है.
क्या होता है, अंडरस्टैंड दिस गाइस. When there is an empire which is about to end, right? When there is an empire which is about to end and there is a invading attack, कोई बाहर का invading attack होता है किसी एक ruling empire के ऊपर, जहां पर हमें एक चीज पता चलती है that the men will die tying a kesariya टर्बन, जैसे हम क्या कहते हैं केसरिया साफा बांधते हुए, तो आपके जितने भी जेंट्स थे, मेल्स थे, उन्होंने अपनी लाइफ कॉम्प्रोमाइज कर दी. नहीं सोचा कि क्या होगा, बट वी विल कॉम्प्रोमाइज आवर लाइफ एंड वी विल लाइक वी विल रिस्पेक्ट द डिग्निटी दैट वी हैव, वी विल रिस्पेक्ट द प्रोविजंस दैट वी हैव. एंड लेटर ऑन व्हाट हैपेंड एट द सेम मोमेंट द फीमेल ऑल्सो सैक्रिफाइज देयर लाइफ बाय कमिटिंग द जौहर. So this Johar was led by none other than but Rani Padmavati. So in dono ko jab hum combine karte hain, the Sak, the Kesariya and the female Johar, when we combine both of them, we get the result that it was a Sak that was conducted. So it was named as the 1303 Sak. Right? 1303 ke andar ye hua. Right? Abhi clear hua? साग क्या होता है? तो चित्तौड़ का मेवाड़ का पहला साग था, ठीक है. अलाउद्दीन खिलजी के अगेंस्ट हुआ, मेल साइड पे रतन सिंह ने लेड किया और फीमेल साइड पे पद्मावती जी ने लेड किया. राइट, इज दिस मच क्लियर टू यू? ठीक है, मैंने आपसे एक क्वेश्चन अभी रेज किया था अबाउट दी रानी पद्मावती. पद्मावती के बारे में क्या क्या चीजें हैं जो आपको पता है, अबाउट वेयर शी हेल्ड फ्रॉम, उनके पापा का नाम क्या था, उनके मम्मी का नाम क्या था, ऑल दोस थिंग. हेम रत्न सूरी की रचना गोरा बादल री चौपाई है क्या मैम? बिल्कुल है. गोरा बादल री चौपाई वॉज रिटन बाय हेम रत्न सूरी. देवर दी टू कमांडर्स ऑफ दी रतन आर्मी. वेरी, ये फैक्ट आपने मतलब सही मेंशन कर दिया, बट आफ्टर पद्मावती या पहले लिख लो, लिख लो, ये फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है. गोरा बादल री चौपाई, ये अपन लिटरेचर में देखते वैसे तो आमिर खुसरो, गोरा बादल री चौपाई, ठीक है, ये सब मैं बाद में लिखवाती, पर लिख लो. This was by Hem Ratn Suri, Gora Badal Ri Chopai. इन्होंने इसमें गोरा बादल की ब्रेवरी के बारे में मेंशन किया है. गोरा बादल कौन थे? आपकी रतन सिंह के आर्मी के कमांडर्स थे. रतन सिंह आर्मी कमांडर्स. यस, यस, राघव चेतन्स फादर, गंधर्व सेन जी की पुत्री, ठीक है. मालवा और चित्तौड़ दोनों ही गुजरात मार्ग के बीच में थे, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी का मेल आपके राघव चेतन से हुआ, ठीक है. गोरा बादल री चौपाई, एब्सोल्यूट करेक्ट फैक्ट. चलो अभी बताओ मुझे, मैं एक फैक्ट आपको और पूछती हूं. How many of you have known anything associated with this Alauddin Khilji's war? ये कहाँ पे mentioned है? अब क्योंकि हमने हेमरत्न सूरी की गोरा बादल री चौपाई देख ली है, तो हमें एक और फैक्ट देखना है कि आमिर खुसरो से associated अलाउद्दीन खिलजी की ऐसी कौन सी बुक थी जो हमें पता होनी चाहिए. यस, यस, हाँ जी, anyone who would like to mention Amir Khusro's books in which it was mentioned that Alauddin attacked the particular provinces of Rajasthan. Mewar par akraman karna sahi tha aur saath hi Padmavat ko achieve karna tha, theek hai. Rajasthan ka pehla shak Ranthambore, bilkul sahi Surendra Singh. Dusra shak Rajasthan ka jo Mewar ka pehla tha, that was this. Amir Khusro ki kaun si book thi? Tareeke अलई, तारीखे अलई ऑफ आमिर खुसरो, राइट और नॉट? राइट दिस पार्ट डाउन अगेन. आमिर खुसरो किसके कोर्ट में थे? खिलजी के कोर्ट में थे. इन्होंने एक बुक लिखी,
तारीख अलई विच गिव्स अस दी डिटेल अकाउंट ऑफ ऑल द एक्ट्स ऑफ अलाउद्दीन खिलजी. राइट, तारीख अलई, बिल्कुल सही, एब्सोल्युटली ट्रू. यस, कजाइन उल फतेह भी सही है. कजाइन उल फतेह उनकी एक बुक थी जिसके अंदर भी मेंशनड है, बट ये एक वर्क था तो आप कजाइन उल फतेह भी लिख सकते हो. ठीक है, नॉट नेसेसरी कि आपके ऊपर एक ही कुछ ऊपर पूछ रहा है. करेक्ट, चीफ कोर्ट पोएट इन द कोर्ट ऑफ अलाउद्दीन खिलजी. राइट, समझ में आ गया. ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी साहब ने जो है बैटलशिप पूरा एंड किया, बैटलशिप वॉर आपका एंड किया, एंड द रिजल्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर बैटल वॉज दैट नाउ द एम्पायर, अलाउद्दीन जी बहुत डिप्रेशन में आ गए थे, है ना. हाँ, बट वी हेयर वी आर रेफरिंग टू द पद्मावती सेज सागा. राजस्थान ख्यातों में, बिल्कुल सही कह रहे हो, जितनी भी आपकी ख्यात हैं उन सब में ये मेंशनड है कि पद्मावती जो हैं वो पुण्यकाल भाटी जो कि आपके पुगलगढ़ के राजा थे उनकी पुत्री थी, बट ये अभी तक प्रूव नहीं हुआ है. बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही. ठीक है, चल नाउ लेट्स मूव अहेड. आई एम हियर ओवर रेफरिंग टू क्वीन पद्मावती लेगेसी. She took the charge of Johar. Correct. Amir Khusro described the beauty of Queen Padmavati in front of Alauddin Khilji. Yes. Yes, we will be discussing that. Ramchandra Saranji, we will be discussing that. Yes. Now, guys, with reference to the Padmavat's legacy, Padmavati's legacy, what else do you know over here? हाँ, बिल्कुल 16th century में इसका जो है written ये लिखी गई थी. बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही. Yes. हाँ जी, Padmini's constructed committed the Johar. Absolutely true. इसके अलावा और क्या चीजें हैं जो आपको पता है? Yes. सिक्सटीन हंड्रेड वीमेन का जौहर हुआ, इनके पापा का नाम आपने बता दिया गंधर्व सेन, सिंथल राजघराने की ये राजकुमारी थी. ठीक है, इसके अलावा कोई फैक्ट है जो आपको पता होना चाहिए पद्मावती के रेफरेंस पे? नो, वी कैन से दैट पद्मावती ब्यूटी वॉज वन रीजन वाई दी अलाउद्दीन खिलजी अटैक दिस पर्टिकुलर रीजन. राइट, वी कैन रेफर दिस पॉइंट दैट दिस वॉज दी वन रीजन वाई अलाउद्दीन खिलजी अटैक दी प्रोविंसेस ऑफ चित्तौड़ वॉज वन प्रोमिनेंट रीजन वॉज द ब्यूटी ऑफ अलाउद्दीन रतन सिंह वाइफ पद्मनी पद्मावती हु इज बींग रेफर्ड एज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटिफुल रानी पद्मनी. राइट, एग्जैक्टली, रानियों में रानी पद्मनी, बाकी सब अच्छा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. चलो ठीक है, जौहर कमिट हो गया, सख कन्वर्ट हो गया, सख हो चुका है, आपके अलाउद्दीन खिलजी बैटल जीत गए. ठीक है, तो ये पॉइंट भी लिख लो, अलाउद्दीन खिलजी वन द बैटल. रिजल्ट, रिजल्ट, वन थिंग इज वेरी क्लियर ओवर हियर दैट ही वॉज नॉट मेंटली सेन नाउ, सो ही हैंडेड ओवर द एम्पायर. To whom? To his son, Khijr Khan. To his son, Khijr Khan. And on his Khijr Khan, Chittor was renamed as Khijrabad.
Chittor was renamed as Khijrabad. Now this particular Khijrabad, it was seen that when Khijr Khan was not able to rule this particular region, he handed over the empire to Maldev. He handed over the empire to the Maldev. Now Maldev over here is the Maldev Songda. Maldev Songda was now ruling the empire, ruling over Chittor. Impact क्या होता है? मालदेव सोंगड़ा की बेटी सोंगरिया का मैरिज अलायंस होता है हमीर सिसोदिया से. किससे होता है? हमीर सिसोदिया से. लेकिन मालदेव सोंगड़ा के बेटे बाणवीर क्योंकि चित्तौड़ पे रूल कर रहे होते हैं तो वो हमीर सिसोदिया को नहीं लड़ने देते. इन दोनों के बीच में क्या हो जाता है? बैटल हो जाता है, एक लड़ाई हो जाती है. और इस पर्टिकुलर बैटल के अंदर आपके बाणवीर हार जाते हैं और हमीर सिसोदिया जीत जाते हैं. Anyone who is aware about this fact? मैम 14th सेंचुरी में हुआ था बट बुक 16th सेंचुरी में क्यों लिखी गई? इतना गैप के बाद क्या सही प्रसंगित होता है? हाँ, ancestrals to ancestrals आपकी जो है references आते रहते हैं और उन्हीं references के बेस पे बुक लिखी जाती है. बुक कभी भी एक सोर्स से नहीं लिखी जा सकती, राइट? हाँ जी, ठीक है. आई लेट यू नो दैट, राइट? थैंक यू रामचंद्र जी. यस, सो बाणवीर सोंगरा हु वाज द सन ऑफ मालदेव सोंगरा हैड दिस बैटल विद हमीर सिसोदिया, जो उसके कहते हैं जीजोसा थे या जीजा जी थे, ठीक है? हाँ जी. और हमीर सिसोदिया एक बैटल करते हैं और इनको क्या हो जाती है? ग्रीडीनेस आ जाती है कि मुझे अब चित्तौड़ चाहिए, ठीक है? तो ये बैटल इनसे करते हैं और ये जीत जाते हैं और ये हार जाते हैं, ठीक है? एक चीज और, मालदेव सोंगरा को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता था, दैट वॉज मुंछाड़ा मालदेव. दैट वॉज मुंछाड़ा मालदेव. दिस नेम वॉज ऑल्सो गिवन टू हिम, राइट? दीपशिका वेरी गुड मॉर्निंग. राणा हमीर जी, एस अजय निर्वाण जी, वेरी गुड मॉर्निंग. तो इतना क्लियर हुआ आप लोगों को? यहाँ पे समझने की कोशिश करो. अलाउद्दीन खिलजी ने बैटल जीती. बैटल जीतने के बाद में उन्होंने क्या किया? आपके खिजर खान को ये सिटी हैंड ओवर कर दी चित्तौड़ की. उन्होंने इसका नाम रख दिया खिजरबाद. गाइज, वन थिंग इज इंपॉर्टेंट ओवर हियर. दिस खिजर खान, ये प्रेजेंट डे इंपॉर्टेंट है क्योंकि, ठीक है? ऑन गंभीरी रिवर, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट विच आई फॉरगॉट, गंभीरी रिवर कंस्ट्रक्टेड ब्रिज. Which is even present today. Right? So please mark this point too. Khijr Khan ne aapke Gambhiri River ke upar bhi ek bridge construction kiya. Chittor was renamed as Khijrabad. Later on we can see that Alauddin Khilji was now not in a very sane position. So this particular empire was handed over to Maldev Songda. Maldev Songda was also known as the Muchhada Maldev because of the heavy mustache that he was having. हमीर सिसोदिया का प्रेफरेंस हम देखते हैं. हमीर सिसोदिया केम टू रूल दिस पर्टिकुलर रीजन, राइट? हमीर सिसोदिया आपके रूल करने के लिए आते हैं. लेकिन हमीर सिसोदिया से भी हमें एक चीज जो पता चलती है वो क्या होती है? दैट ही वॉज अ वेरी ग्रीडी रूरल. क्या थे वो? ग्रीडी रूलर थे, राइट? हाँ जी, इनको कंसिडर किया जाता है वन ऑफ द ग्रीडी रूलर्स. वाई ही वॉज कंसिडर्ड एज द ग्रीडी रूलर? Because he, for the greed of his empire, killed his own brother-in-law, right? So now I hope the Khilji rule is very clear to you, right? The Khilji rule is very clear to you. We have already discussed the Khilji rule in reference. So you can refer over here. This is the topic associated with the Khilji rule. This is the topic associated with the Khilji rule. Now we have Hamir Sisodia. बहुत सारी चीजें हैं हमीर सिसोदिया के रेफरेंस में. सबसे पहला तो आ गया आपका
that he had this war with Banveer Sisodia. Banveer Sisodia se jo inka war hua, that took place in the 1326 only. Ye likh lena, right after he got the charge. Banveer Sisodia defeated and Hamir Sisodia took over Chittor's fort. Hamir Sisodia ka basic fact agar hum dekhe, he hailed from Sisod. Sisod kahan tha? Raj Samand mein. And he established the Guhil branch of Sisodia. Guhils of Sisodia. Right? One thing you need to keep in mind over here is Rana Hari Singh ji, inke putra Biram Dev aur Alauddin Khilji ke putra Firoza ke alawa faisle bilkul the. Bilkul correct keh rahe ho. Bilkul correct. Absolutely true, Surya. Very nice fact. Right? How can I teach in Marwadi? Please explain. How can I teach in Marwadi? मतलब मैं पढ़ा दूंगी क्या ये लिखकर आंसर मारवाड़ी में आओगे? आंसर्स मारवाड़ी में लिखकर आओगे? चलो एक फैक्ट और देख लेना. ये माना जाता है दैट बप्पा रावल स्टार्टेड व्हाट द रावल ब्रांच and Ratan Singh last ruler of Rawal branch, right? Hamir Sisodia started Sisodia branch. How many of you have heard about the Barwadi Mata temple? How many of you have heard about the Barwadi Mata temple? Hamir Sisodia dwara Guhil Shakh ki shuruaat hui. Bilkul correct keh rahe ho. Guhils of the Sisodias. Absolutely true. Yes. Yes. Now I am talking about the temple of Barwadi Mata. Hanji. Barwadi Mata. Yes. Barwadi Mata temple. Likh lo. He constructed the Barwadi Mata or Annapurna Mata temple at Chittor. Where? At Chittor. And later one more thing is important. Yes, I will tell you. I will tell you, Sky Eagle Gaurav. There were two clans associated with the Guhils. Ek Rawals the aur ek Ranas the. Hamir Sisodia pehle the jinhone Rana ka title adopt kiya tha. Rana title adopted. Very nice. Thank you, yaad dila diya. By him for the very first time. Theek hai? Now one more thing. चरण स्पर्श दिया है तो आप आशीर्वाद ले लीजिए. आई होप ये आशीर्वाद आप तक जरूर पहुंचे, है ना, और आप बहुत तरक्की करें. ठीक है जी. थैंक यू सो मच हरिओम जी. अन्नपूर्णा माता एंड दी बरवाड़ी माता टेम्पल, राइट? नाउ वन थिंग गाइस, विद रेफरेंस टू द गॉडेसेस,
चलो नेक्स्ट पेज पे ही देख लो क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें गॉडेसेस की, देन वी हैव टू डिस्कस टू गॉडेसेस एसोसिएटेड विद दी चलो नाउ वी हैव टू डिस्कस टू गॉडेसेस। वन वॉज बाण माता, अदर वॉज बरवाड़ी माता। अब दोनों में डिफरेंस क्या है ये जरा बताना, दोनों में डिफरेंस क्या है ये जरा बताना, बाण माता और बरवाड़ी माता में डिफरेंस क्या है ये बताओ। यस, हु विल एक्सप्लेन दिस डिफरेंस बिटवीन बाण माता एंड बरवाड़ी माता। राणा की उपाधि पहली बार इन्होंने ली थी, सिंगोली वॉर बिटवीन द मोहम्मद बिन तुगलक एंड हमीर सिसोदिया, इन विच हमीर सिसोदिया डिफीटेड मोहम्मद बिन तुगलक। यस एक्जैक्टली, द सिंगोली वॉर वॉज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। बाबा जी अ वेरी गुड मॉर्निंग। राणा की उपाधि पहली बार आपके हमीर सिसोदिया ने ली थी, बिल्कुल सही, करेक्ट। बाण माता अलग है और बरवाड़ी माता अलग है। अलग तो है, ये लिखा हुआ है, एक बाण माता है और एक बरवाड़ी माता है। आई नो दिस इज डिफरेंट, आई एम आस्किंग यू द डिफरेंस। बाण माता जो है वो गुहिल्स की क्लैन गॉडेसेस है, राइट, यानी कि कुल देवी। ये जो है ये गुहिल्स की ट्यूटलेज गॉडेस है, दैट इज द ईष्ट देवी, दैट इज द ईष्ट देवी। स्थापिता की दृष्टि से महत्वपूर्ण है बोथ मंदिर। विवेक बंसल वेरी गुड मॉर्निंग। ओवर हियर व्हाट वी हैव टू डिस्कस गाइस, समझ में आया? बाण माता और बड़वारी माता ये टेंपल्स हैं जो आपके गुहिल वंश से एसोसिएटेड है ना, दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइस। विद रेफरेंस टू द बाण माता इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप इन माइंड, एंड विद रेफरेंस टू द बड़वारी माता इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। यस यस, एनी अदर पॉइंट गाइस? यस क्वेश्चंस कैसे आएंगे मेंस में? कैप्टन अक्ष, मेंस का आंसर तो नहीं आएगा यहाँ पे, इस टॉपिक से मेंस का नहीं आएगा, इस टॉपिक से आपका प्रिलिम्स का आंसर आ सकता है। आपसे अगर ट्यूटलेज गॉडेस पूछता है गुहिल्स की तो आप इसको रेफर कर सकते हो। अगर आपसे मंदिर, हाँ बिल्कुल कैप्टन सीपी भाटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर हम आपसे पूछें विद रेफरेंस टू द आरएएस एग्जामिनेशन प्रिलिम्स एग्जामिनेशन, ईष्ट देवी और कुल देवी का रेफरेंस आज भी आपको, जब आप लोक देवी लोक देवता पढ़ेंगे तो कंफ्यूज करेगा। आपसे ईष्ट देवी के बारे में पूछे तो आपको याद रखना है दिस इज द ट्यूटलेज गॉडेस जो ईष्ट रखता है इंसान। आज अगर हम बात करें चौहानों की, कुल देवी अलग है, ईष्ट देवी अलग है। ईष्ट देवी हम अपने मन से मान सकते हैं, जैसे हम लोगों की फैमिली में ईष्ट देवी है करणी माता, हमारे ईष्ट जो है वो करणी माता का है, ठीक है। पर हम क्लान गॉडेसेस की बात करें तो वो कहीं पे हम कोई ना कोई क्लान गॉडेसेस आशापूर्णा माता को मानते हैं, समवेयर दे थिंक दैट शाकंभरी माता, शाकंभरी माता आल्सो हैज टू टेंपल्स। सम पीपल फॉलो जीण माता, जो आपके शेखावटी साइड के चौहान है वो जीण माता को भी मानते हैं। तो अलग अलग हैं आपके, राइट? हाँ जी, कोई बात नहीं सूर्या, लर्न हो रहा है ना क्लास में, आपको पता है वो मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। व्हाट्स मोर इंपॉर्टेंट फॉर मी इज दैट, यस, इज दिस मच क्लियर विद रेफरेंस टू द बाण माता एंड द बरवाड़ी माता? इफ यू वांट टू टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ द लास्ट टू स्लाइड्स एंड यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट्स बिकॉज दे आर इंपॉर्टेंट। यहाँ पे देख लीजिए आप, बप्पा रावल का रेफरेंस आ गया है रावल ब्रांच से, रतन सिंह का ब्रांच आ गया है आगे से, ठीक है, क्लियर है इतना? नाउ देयर इज वन मोर रेफरेंस। हमीर सिसोदिया को काफी बुक्स में रेफर किया गया है,
कुंभलगढ़ ईयूलॉजी में हम सबसे पहले देखते हैं, हु इज रेफर्ड एज द विषम गति पंचनाण। यस, नोट कर लेना, बुक से तो पॉइंट आता ही है, बुक से तो क्वेश्चन आता ही आता है। ट्रेन की स्पीड बढ़ाएं। हाँ जी, यस, विषम घाटी पंचनाण is the lion of difficult times, which was the title that was given to Hamir Sisodia, mentioned in the Kumbhalgarh eulogy or Kumbhalgarh inscription or prashasti, jo aap Kumbhalgarh ko refer karo. Exactly, wahi Maharana Kumbha ki ek book hai, Rasik Priya, uske andar aapke Veer Raja ka title Hamir Sisodia ko diya gaya hai, Visham Ghati Panchnaan, theek hai? Right, is this much clear? AP Creations, I'm teaching on two channels right now at the same time. That's one is Samyak Civil Services. The other one is Samyak Civil Services in English. Some people are watching Samyak Civil Services. Some are watching Samyak Civil Services in English. It's a request ki aap dono hi channels ko follow kare. Theek hai? Subscribe kare dono channels ko. Chalo. Itna clear hua? Visham Ghati aur in sab cheezo ke baare mein? Now comes the Rana Lakha or the Laksh Singh. Rana Lakha or the Laksh Singh. I hope we will be able to cover up it in two sessions. Ek aur session lena padega iska. Haan. Chalega ek aur session leta hun. Ya ek mein kara dun. Mere ko koi dikkat nahi hai. Main to 2 baje tak bhi kara dungi. Aap logo ko dikkat ho to bata dena. Par yaad pura class mein ho jana chahiye. Prabhu Hindu kaha tha, bilkul sahi. Colonel James Todd ne kaha tha, bilkul sahi. Kumbha was the multi-talented ruler. Kumbha was involved in the singing, the arts. He was involved in writing the books down. Even the court scholars of Kumbha were very, very important. Rana Lakha or the Laksh Singh. Yes. Upar se bata do. 2016-18-21 की वैकेंसी में कंटिन्यूस दो प्रश्न आ रहे हैं, अंदाजा लगा सकते हैं मैम, बिल्कुल। अगर हम देखें कंटिन्यूसली हिस्ट्री ऑफ मेवाड़ से एसोसिएटेड आपके बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं। मैंने तब भी कहा था कि देखो राजस्थान हिस्ट्री में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मेवाड़ का हिस्ट्री है, आपके जो मेवाड़ का इतिहास है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है राजस्थान हिस्ट्री में। तो रेस्ट दे देते हैं, 2 मिनट का ब्रेक ले लो यहीं पे ही, और क्या करोगे। मेंस का आंसर दे देती हूँ 2 मिनट के लिए, 2 मिनट का ब्रेक ले लो, मेंस का आंसर दे देते हैं तब तक। चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। लक्ष्य सिंह की बात करते हैं, राणा लाखा की हम बात करते हैं। राणा लाखा का क्या कोई आपके मेटल से एसोसिएशन है? इज देयर अ लिस्ट ऑफ एनी मेटल्स दैट इज एसोसिएटेड विद राणा लाखा? यस, कोई मेटल का लिंक है क्या राणा लाखा से, बताइए। यस, हां जी, यस, राणा लाखा, बताइए बताइए जल्दी से। राणा लाखा, लाखा वॉज द सन ऑफ खेत सिंह एंड द ग्रैंड सन ऑफ महाराणा हमीर। एब्सोल्युटली ट्रू, ही वॉज द ग्रैंड सन ऑफ महाराणा हमीर। मैम मेंस में क्यों नहीं आता क्वेश्चन, बताती हूँ मेंस में कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। जावर उदयपुर रीजन से नॉट जस्ट सिल्वर, मार्क दिस डाउन,
नॉट जस्ट सिल्वर बट सिल्वर लेड जिंक, ये तीनों माइंस मिली थी कहां से? जावर रीजन से। जावर रीजन कहां है आपका? उदयपुर में। ये आपके राणा लाखा के या लक्ष्य सिंह के टाइम पे मिली थी, चांदी की खाने उदयपुर की, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट इफ वी मूव अहेड, इफ दिस पर्टिकुलर ईयर वी कंसिडर, देन इट वॉज कंसिडर टू बी ईयर ऑफ इकोनॉमिक अपराइजिंग्स, विच मीन्स दैट द इकोनॉमिक स्टेबिलिटी वॉज देयर, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी वॉज देयर, इट वॉज अ वेरी स्मूथ रेनिंग पीरियड ऑफ दिस पर्टिक्युलर रूरल राणा लाखा सिंह। वेरी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। तो अब पर्सनल लाइफ समझते हैं, किस तरह की वॉर हुई, किस तरह के आंसर्स हुए, किस तरह के आपके इनकी डिफीटिंग पॉइंट्स हुए, राइट? बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बहुत मजेदार है, बहुत मजेदार है। कैरेक्टर वाइज समझना बहुत मजा आएगा, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं राणा लाखा, दूसरा कैरेक्टर देखते हैं इनकी वाइफ। दूसरा कैरेक्टर देखते हैं इनकी ठीक है तीसरा कैरेक्टर देखते हैं इनकी वाइफ का भाई, ठीक है। अब इनकी वाइफ एक तो हो नहीं सकती क्योंकि राजा हैं, तो भैया दूसरी वाइफ भी देख लेंगे यहीं पे, दूसरी वाइफ भी देख लेंगे यहीं पे। अब वाइफ होंगी तो बेटे भी होंगे, तो बेटों की शेप अपन ले लेते हैं अलग थोड़ी सी, या इसकी शेप अलग ले लेते हैं। चलो एक सेकेंड, ये समझना भैया बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत मजे आने वाले हैं। राणा लाखा, हंसा भाई आवल बावल, मैरिड टू हंसा भाई प्रवीण जी, मारौर के हंसा भाई से इनका विवाह हुआ, पिचोला लेक बनाई थी बंजारे ने, यस एग्जैक्टली जैसाराम जी, वेरी नाइस। हंसा भाई के पिता का नाम था राव चुंडा और लाखा जी के बेटे का नाम था राणा चुंडा, मेवाड़ और आमिर इज वेरी इंपॉर्टेंट रियासतें, दो से पुटअप हो रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। चलो ठीक है, अब बहुत कुछ आपने बता दिया, अब जो मुझे पता है वो जान लो, ठीक है। लाखा की सबसे पहले शादी होती है हाड़ी रानी से, किससे होती है? हाड़ी रानी। ये हाड़ी रानी कहां से होती है? बूंदी से। इनका भाई होता है कुंभाहाड़, किसका? हाड़ी रानी का भाई, ब्रदर कुंभाहाड़ा, जो कि आपके बूंदी के फोर्ट के ऊपर रूल करता है, बूंदी का रूलर होता है, राइट? सबसे पहले इनकी स्टोरी समझते हैं, पहले इनकी स्टोरी समझते हैं। तो फर्स्ट स्टोरी का रेफरेंस अगर हम इनका देखें तो पिंक से बता रही हूं, ठीक है, फर्स्ट वाइफ का रेफरेंस। जब इनकी इससे शादी होती है तो इनका बेटा होता है, उसका नाम क्या होता है? राणा चुंडा, क्योंकि ये राणा होते हैं ना, इसलिए राणा चुंडा, राइट? राणा चुंडा लाखा के बेटे होते हैं, वो उनकी शादी होती है हाड़ी रानी से। हाड़ी रानी का भाई होता है कुंभाहाड़ा, हाड़ी रानी होती है बूंदी रीजन से, बूंदी रीजन को आपका हाड़ा राणा, हाड़ा कुंभाहाड़ा जो होता है वो रूल कर रहा होता है। नाउ व्हेन कुंभाहाड़ा वॉज रूलिंग दिस बूंदी, इस राणा लाखा को लगता है कि मैं बूंदी पे अटैक करूंगा, मैं बूंदी पे अटैक करूंगा। हाड़ी रानी क्योंकि भैया हस्बैंड है तो भाई को रिक्वेस्ट करती है, क्या कहती है? भाई को रिक्वेस्ट करती है कि लाखा जी ने मार दिया था, हाँ
भाई को रिक्वेस्ट करती है, भाई प्लीज उनकी ना एक अजीब सी जिद हो रखी है कि जब तक वो बूंदी का फोर्ट काउंटर नहीं करेंगे, अंटिल द टाइम ही विल नॉट कॉन्कर द फोर्ट ऑफ बूंदी, ही विल नॉट ईट एनीथिंग. दिस वॉज द कंडीशन ऑफ राणा लाखा. सो ही शी हैड अ वर्ड विद हर ब्रदर. उन्होंने अपने भाई से बात करी और सिर्फ राणा लाखा के लिए बूंदी का एक काउंटर फीट फोर्ट बनवाया गया. मतलब कि बूंदी के फोर्ट के जैसा दिखता हुआ फोर्ट इसका निर्माण कराया गया. और राणा लाखा की खुशी के लिए राणा लाखा ने काउंटरफीट फोर्ट पर अटैक कर दिया. राइट, काउंटरफीट फोर्ट मतलब बूंदी को प्रोटेक्ट करने के लिए, ओरिजिनल फोर्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उस जैसा ही दिखता हुआ एक फोर्ट बना दिया गया. अटैक कर दिया काउंटरफीट फोर्ट पे इन्होंने, राणा लाखा ने. कुंभा भी नॉर्मल थे, इन्होंने कहा चलो ठीक है, जीजा जी तो है, अटैक करेंगे, राजी हो जाएंगे, बाद में मुझे दे ही देंगे एम्पायर. बट नहीं, जब उन्होंने काउंटरफीट फोर्ट पे राणा लाखा ने अटैक किया, कुंभाहाड़ा के अंदर वो पैट्रियोटिज्म आ गया कि ये मेरा एम्पायर है. राइट, हां जी. क्या मैम बेटे का खुद रखना कुछ गलत? वी विल बी डिस्कसिंग दैट. ठीक है चलो, अभी पहले यहां पे देखो, कुंभाहाड़ा के अंदर वो पैट्रियोटिज्म आ गया दैट नाउ आई वोंट बी हैंडलिंग ओवर माई एम्पायर टू हूम, टू राणा लाखा, मैं तो लड़ूंगा. और ये इन दोनों में हो गई वॉर. वॉर में रिजल्ट पता था, मेवाड़ ही जीतेगा बूंदी से, बिकॉज मेवाड़ वॉज वेरी पावरफुल, इट हैड आर्मी ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल. वो जीत गए, कुंभाहाड़ा हार गए, बूंदी का फोर्ट आपके राणा लाखा के पास में आ गया. लेकिन ये थोड़े टाइम के लिए कॉन्कर करते थे, बाद में छोड़ देते थे, किसी को भी दे देते थे कि तू एडमिनिस्ट्रेशन संभाल ले. राइट, हाँ जी. सो नाउ व्हाट हैपन, दिस बूंदी फोर्ट वाज स्टोरी वाज डन. इनके बेटे होते हैं राणा चूंडा. ठीक है, दूसरी लेडी आती हैं जिनका नाम होता है हंसाबाई. खिचड़ी वाली हंसा की बात नहीं कर रहे हैं हम, हंसाबाई कौन सी, मारवाड़ वाली, हंसाबाई ऑफ मारवाड़. ये किसकी बेटी होती है, ये राव चूंडा की बेटी होती है. राव चूंडा की बेटी होती है, राव चूंडा मारवाड़ वाले, जिनकी शादी प्रतिहारों की बेटी से होती है. और जब उनकी शादी होती है, उन्हें मंडोर का किला दहेज में मिलता है. राइट, यस, दिस इज द स्टोरी वी आर रेफरिंग ओवर हियर. राणा चूंडा कौन से, मारवाड़ वाले, जिनकी शादी प्रतिहारों की बेटी से होती है. प्रतिहारों की बेटी से शादी होती है तो मंडोर का किला प्रतिहारों के पास में होता है, वो उन्हें दहेज में मिलता है. फिर वो अपनी बेटी की शादी किससे करते हैं, आपके रिश्ता आता है राणा चूंडा के लिए कि भैया आप राणा चूंडा जो मेवाड़ के राजकुमार हैं उनसे मेरी बेटी की शादी कर दो. जब ये रिश्ता आता है, राणा लाखा बोलते हैं कि मेरे बेटे से क्यों, मैं शादी करूंगा, आई विल गेट मैरिड टू योर डॉटर. तो राणा लाखा और हंसाबाई की शादी हो जाती है. और इनका जो बेटा होता है उसका नाम होता है मोकल. इनका जो बेटा होता है उसका नाम होता है राणा मोकल. नॉट दैट हंसाबाई वॉज द ओनली पर्सन. राइट, हाँ. वो स्टोरी अलग है सूर्या, वो स्टोरी जो आप बोल रहे हो सूर्या, वो सहल कंवर वाली, वो चुंडावत वाली है, सालुम्बर. वो तब आती है, सहल कंवर की बात तो तब आती है, वो अलग स्टोरी है ना. यस, नाउ कैन यू अंडरस्टैंड द होल स्टोरी? यस. लाखा की शादी पहले हाड़ी रानी से होती है, बेटे का नाम होता है राणा चूंडा. लाखा की शादी हंसाबाई से होती है, बेटे का नाम होता है राणा मोकल. अब दो रूलर्स हो गए. अगर राणा लाखा की डेथ हो जाएगी, देन हु विल बी रूलिंग? हु विल बी रूलिंग? वो सूर्या चूंडावत वाली है ना, वो कंफ्यूज मत हो, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ोगे तो क्लियर होगा. मैम चुंडावत ने मांगी सेनानी सिस्कार्ड सत्रानी की वंदती को रिलेट करती है. हाँ जी, सीपी भाटी, वो भी अब आएगा.
चुंडावत सालुम्बर्स को क्या क्या पावर्स दी गई, किस किस तरह से उन्होंने रूलिंग सेशन से के, वो अब आएगा ठीक है। हाँ जी हाँ, वो चुंडावत मांगी सेनानी सर काट दे दियो शत्राणी, वो अलग स्टोरी है राम्या जी, बिल्कुल करेक्ट राम्या, वो तो आगे चल के आती है ना, वो थोड़ा सा हम थोड़ा ब्रीफ में अब आगे बढ़ेंगे, बाकी रूलर्स के बारे में देखेंगे, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ो, कंफ्यूज मत हो ठीक है। यस एग्जैक्टली, चुंडा के वंशज थे चुंडावत, बिल्कुल करेक्ट। तो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड, नाउ इट्स नॉट जस्ट इजी, यस एग्जैक्टली पृथ्वीराज जी मैं वही हूं, बट अभी आप यहां पे पढ़ने पे ध्यान दो ठीक है, क्लास में स्पैमिंग मत करो क्वेश्चंस की बार बार। अभी क्या हुआ, आपके काउंटरफीट फोर्ट का कंस्ट्रक्शन हो गया, आपकी इनकी हंसाबाई से शादी हो गई, अब हाड़ी रानी की तो डेथ हो जाती है ठीक है, हाड़ी रानी की डेथ हो जाती है, अब राणा लाखा और किसकी बात आती है, हंसाबाई की, इनके बेटे होते हैं मोकल, राणा मोकल, एक बार के लिए चुंडा को साइड में कर देना, जो हाड़ी रानी और राणा लाखा के बेटे थे उनको हमने साइड में कर दिया है, राणा मोकल और हंसा भाई के भाई यानी कि राव चुंडा के बेटे रणमल का भी रोल आएगा इसमें। नाउ मैम दिस इज गेटिंग वेरी डिफिकल्ट, मैम नाउ दिस इज गेटिंग वेरी डिफिकल्ट, क्या चल रहा है ये, राणा लाखा, राणा मोकल, राव चुंडा, राणा चुंडा, राव चुंडा, रणमल, हंसाबाई, क्या चल रहा है ये, अब इसको समझो, क्योंकि एक्चुअल जो कंफ्यूजन जनरेट होता है वो यही होता है, इससे आगे चीजें ईजी है, इससे आगे जो चीजें हैं रणमल रायमल जयमल वो सारी चीजें सांगा से पहले जो आएंगे वो ईजी है, अभी ये मोकल फिर कुंभा ये समझ जाओगे तो पूरा स्टोरी क्लियर हो जाएगी, अभी मैं आपको चूंडा और मोकल तक बताऊंगी ठीक है, फिर आपको क्लियर हो जाएगा, कुंभा से हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू कर लेंगे ठीक है। अभी तो कुंभा आएंगे, महाराणा सांगा आएंगे, महाराणा प्रताप आएंगे, अमर सिंह आएंगे, जगत सिंह आएंगे, इन सबके बारे में आपको देखना है, फतेह सिंह आएंगे, बहुत सारे राज सिंह जी आएंगे, बहुत बहुत बड़ा है मेवाड़, बहुत बड़ा है ठीक है। यस सो हियर व्हाट वी वर टॉकिंग अबाउट, राणा लाखा, हंसाबाई जी एंड राणा मोकल। अब आपके आते हैं चुंडा साहब ठीक है, कौन आते हैं, राणा चुंडा आते हैं, चुंडा ऐसे बोलते हैं कि आप हंसाबाई से शादी कर लो पापा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो इनके पापा होते हैं लाखा, फादर राणा लाखा और लक्ष्य सिंह, मदर होती हैं हाड़ी रानी ठीक है। चूंडा डिसाइड करते हैं, प्लेज करते हैं, डिसीजन या हम कह सकते हैं कि प्लेज करते हैं, हंसाबाई को एक डर लगता है कि मेरा बेटा मोकल क्या करेगा, बिकॉज एज चूंडा इज द एल्डर सन ऑफ राणा लाखा ही विल बी गेटिंग द एम्पायर, ही विल बी गेटिंग टू रूल। अब हंसाबाई को डर लगने लग जाता है। यस, तो चूंडा डिसाइड करते हैं दैट आई एम राइट नाउ लिविंग द थ्रोन ऑफ मेवाड़, मैं शपथ लेता हूं कि मैं कभी भी मेवाड़ की राजगद्दी पर नहीं बैठूंगा, इंस्टेड मैं मेवाड़ का गार्जियन बनूंगा, गार्डियन ऑफ मेवाड़। जैसा कि हमने क्या देखा था महाभारत के टाइम पे भीष्म ने किया था, भीष्म पितामह ने भी सेम डिसीजन लिया था। यस, यही टर्निंग पॉइंट था, मेवाड़ मारवाड़ का संघर्ष आरंभ होगा। एग्जैक्टली, अब आपको पता चलेगा कि किस तरह से रणमल और राव जोधा की लड़ाई आपके मोकल और कुंभा से होती है, हंसाबाई ने कौन सी ट्रीटी कराई होती है,
आवल बावल की ट्रीटी कौन सी होती है, उसका रेफरेंस क्या आता है, अब ये पूरी कहानी समझ आ रहा है? कोई कंफ्यूजन जनरेट हो रहा है बता दो एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर। एग्जैक्टली तो इन्होंने जब शपथ ली कि मैं सिर्फ मेवाड़ की गार्डियनशिप करूंगा, ही प्लेज्ड दैट नाउ ही विल बी जस्ट द गार्डियन ऑफ मेवाड़। देन व्हाट हैपेंड? देन द टेबल्स टर्न। मोकल वॉज हैंडेड ओवर द एम्पायर, चूंडा बिकेम द गार्डियन। अ गार्डियन को कुछ रोल्स दे दिए। अब क्योंकि राणा लाखा के बेटे थे तो लाखा को बुरा तो लग ही रहा था। बुरा लगेगा या नहीं लगेगा राणा लाखा को? राणा लाखा को बुरा लग रहा था। तो कुछ डिसीजंस राणा लाखा ने लिए, कुछ डिसीजंस आपके राणा लाखा ने लिए फॉर राणा चूंडा। अब वो डिसीजंस हमें याद करने हैं, ठीक है? इतना क्लियर है? किसी को कोई डाउट है यहां पे? हाँ, वी कैन से दैट अभिषेक दैट शी वॉज सॉर्ट ऑफ दैट पर्सनैलिटी, बट येस शी वॉज वेरी सस्पिशियस। अनलाइक लाइक वेन वी टॉक अबाउट कुछ भड़काने वाली बात होती है तो हाँ, शी वॉज वन ऑफ दोज पर्सन्स। बट हाँ ठीक है, देखते हैं। येस एग्जैक्टली। अब क्योंकि उस टाइम पे राजघरानों के पास में क्या होती थी? परगनाज होती थी। तो 16 में से एग्जैक्टली 16 परगनाज आपके मेवाड़ के पास थी, आउट ऑफ विच फोर परगनास वर गिवन टू चूंडा। अब इन फोर परगनास के अंदर जो सबसे बड़ी परगना, 16 परगनाओं में सबसे बड़ी कौन सी थी? सलुम्बर। वो किसको दे दी? चूंडा को दे दी। और कुछ एक्शंस लिए, कुछ डिसीजंस लिए, दैट देयर वर सम थिंग्स दैट वर इंपॉर्टेंट। हाँ जी मैम, बीए बीएड करने वाला भी आरएएस की तैयारी कर सकता है? बिल्कुल प्रियंका कर सकता है। रणमल राव जोधा संघर्ष आरंभ हुआ और आप में वैवाहिक संबंध शुरू हुए, मैम अंतर रियासत विवाह आरंभ हुए। बिल्कुल करेक्ट। मेवाड़ का अगला राजा कौन बनेगा ये सलुम्बर वाले डिसाइड करेंगे। काफी डिसीजंस लिए गए। पहला डिसीजंस क्या लिया गया? मेवाड़ कोई भी डिसीजन लेगा, मेवाड़ का राजा कोई भी डिसीजन लेगा, उसमें सलुम्बर का साइन होना जरूरी है। सलुम्बर क्या बनेंगे? चीफ कमांडिंग ऑफिसर्स ऑफ द आर्मी ऑफ मेवाड़। चीफ कमांडिंग ऑफिसर और कमांडर ऑफ मेवाड़ आर्मी, ये आपका चूंडा को या सलुम्बर के हेड को बनाया गया। द हेड ऑफ द सलुम्बर विल बी द चीफ कमांडिंग ऑफिसर और द चीफ कमांडर ऑफ द मेवाड़ आर्मी, ठीक है? हेड ऑफ सलुम्बर। नेक्स्ट क्या कहा गया? नेक्स्ट चीज कही कि साइनिंग authority was given to the head of Salumbar signing authority की बात हुई। हाँ मैम, राणा चूंडा एंड राव चूंडा इज वेरी कंफ्यूजिंग। अभिषेक मैं बताती हूँ, मैं क्लियर करती हूँ, ठीक है? दो मिनट दो, मैं क्लियर कर देती हूँ, ठीक है? जस्ट टू मिनट्स। पहले एक बार ये पॉइंट्स नोट कर लो, इसके बाद में मैं मोकल पढ़ाने से पहले राणा चूंडा और राव चूंडा क्लियर कर दूंगी, ठीक है? चलो अभी देखो एक बार फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। चार परगनास दी गई, सलुम्बर सबसे बड़ी वाली परगना थी, वो भी इनको दी गई। अब बताइए इतना क्लियर है? यस इतना क्लियर है। सलुम्बर सबसे बड़ी थी जो इनको दी गई। यस डिसीजंस वर टेकन इन फेवर ऑफ चूंडा, राव चूंडा। मेवाड़ का शीण काल कहा जा सकता है मैम, तत्कालीन समय में मेवाड़ का शक्ति विभाजित होने लगी। यस चलो इतना आ गया आपको समझ में, ठीक है? अब वन मोर थिंग वॉज देयर दैट इन द एब्सेंस ऑफ किंग, इन द
absence of king of Mewar, the head of Salumbar or the feudal lord of Salumbar will look after the capital. Is this much clear now? राणा मोकल तक की बात समझ में आई, मतलब राणा मोकल से पहले तक की, राव चुंडा, राणा चुंडा तक की समझ में आई? आप समझो अभिषेक, आपका पॉइंट क्लियर कर रही हूं। दो लोग थे, ठीक है, आपने सही बोला मैम, दो लोग थे, एक था राणा चुंडा, एक था राव चुंडा। देखो सबसे पहली चीज तो अभिषेक यहां पे क्लियर करना, राणा वाला जो टाइटल था वो हमेशा किसके पास था? मेवाड़ के पास था। और राव वाला जो टाइटल था वो हमेशा किसके पास था? मारवाड़ के पास था। अब इन दोनों में आज तक कोई रिलेशनशिप नहीं था, राणा चुंडा और आपके राव चुंडा, इन दोनों में कोई रिलेशनशिप नहीं था। राणा चुंडा का रेफरेंस इनके फादर कौन थे और मदर कौन थी उनसे आ जाएगा। इनके फादर मदर कौन थे? लाखा और हाड़ी रानी। इनकी डॉटर और सन कौन थे ये देखते हैं, ठीक है। डॉटर थी हंसाबाई, सन था रणमल, राइट। और लेटर ऑन हम देखेंगे रणमल का बेटा कौन था? जोधा, राव जोधा, ठीक है। अब एक रिलेशनशिप जो इन दोनों में निकल के आती है वो क्या थी? हंसाबाई की शादी लाखा सिंह से होती है और इनका बेटा होता है मोकल। नाउ इज दिस क्लियर अभिषेक? नाउ इज दिस क्लियर? सालुंबर सिर्फ खानवा में ही नहीं, आगे भी बहुत सारे आपके ऐसे इवेंट्स हैं जिनमें आपका रोल प्ले करेगा। इज दिस मच क्लियर? यस। पॉइंट क्लियर आ रहा है समझ में? बिकॉज कंफ्यूजन मत डेवलप करना किसी भी तरह का, ओके मैम। माय इंग्लिश, मेरी इंग्लिश कमजोर है, क्या करूँ? मैं चाहती हूँ कि मैं भी इंग्लिश में नोट्स बनाऊँ और इंग्लिश में सब पढ़ लूँ, प्लीज टेल मी। प्रियंका, स्टार्ट रीडिंग इंग्लिश न्यूज़पेपर, स्टार्ट वॉचिंग इंग्लिश न्यूज चैनल्स। इन दिस वे योर इंग्लिश विल बी इम्प्रोवाइज, आप इंग्लिश सीखोगे। सबटाइटल्स के साथ में देखो जो भी देख रहे हो इंग्लिश में, प्लस इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो आपको न्यूज़ भी कवर होगी और इंग्लिश भी कवर होगी। हार्डली, ट्रस्ट मी, 9 दिन पहले ट्राई करो, फिर 21 दिन ट्राई करो, फिर तो वो आपकी लाइफस्टाइल का एक पार्ट हो जाएगा। जो जीतू भैया कहते हैं ना, कौन से वाले? कोटा फैक्ट्री वाले जीतू भैया, वो क्या कहते हैं? किसी भी हरकत को अगर आप 21 दिन तक करते हैं तो आपकी आदत बन जाती है। तो इंग्लिश में पढ़ना, इंग्लिश में लिखना, कुछ भी मत करो, रोज इतना सा पोर्शन इंग्लिश में ज़रूर लिखो। क्यों? मैं इसलिए नहीं कह रही हूँ कि हिंदी कोई ख़राब लैंग्वेज है या नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ। वट आई एम सेइंग इज, हिंदी अगर हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, इंग्लिश भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है। कुछ नोटिफिकेशंस, कुछ न्यूज़ हेडलाइंस, कुछ स्टेटमेंट्स जब इंग्लिश में आते हैं तो हमें समझ में आने चाहिए। और जिस लेवल के एग्ज़ाम की हम तैयारी कर रहे हैं ब्यूरोक्रेसी की, हमें दोनों ही लैंग्वेजेस आना कंपलसरी है। मैं नहीं मानती कि कोई एक मीडियम में एग्ज़ाम दे तो उसे दूसरे मीडियम का समझ में नहीं आए। इवन क्वेश्चन पेपर में भी बहुत हेल्प मिलती है। कई बार हमें इंग्लिश वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो हम हिंदी वाला देखते हैं, हिंदी वाला देखते हैं तो इंग्लिश वाला समझ में नहीं आता। तो दोनों लैंग्वेजेस में पढ़ोगे तो क्वेश्चन का आंसर आराम से आ जाएगा। दोनों लैंग्वेजेस के ऊपर ध्यान दो इक्वली, राइट? नो, डू नॉट रीड दी हिंदू। अभी द हिंदू मत पढ़ना क्योंकि उसमें बहुत हाई लेवल वोकैबुलरी आती है। आपको सिंपल टाइम्स ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान टाइम्स, जो भी आप न्यूज़पेपर रेफर करते हो, डीएनए वगैरह, कुछ भी नॉर्मल सा इंग्लिश न्यूज़पेपर रेफर कर लो।
अभी डायरेक्टली अगर आप वो लोगे तो वो बहुत खराब है। लाखा से बसर्त होगी और मेवाड़ का उत्तराधिकारी होगा, मारवाड़ का भांजा मेवाड़ का उत्तराधिकारी होगा। एग्जैक्टली यस। सो नाउ इट वॉज डिसाइडेड दैट मोकल विल बी दी हेड ऑफ दी आर्मी ऑफ हेड ऑफ दी मेवाड़ रीजन। मेवाड़ के जो रूलर हैं वो कौन बनेंगे? मोकल बनेंगे। क्लियर है इतना? इज दिस मच क्लियर? सो गाइस अहेड फ्रॉम दिस क्लास आपका इससे आगे का जो मोकल वाला डिस्कशन है, राणा मोकल वाला डिस्कशन विच स्टार्टेड फ्रॉम 1421 टू 1433, वी विल बी डिस्कसिंग मे बी टुमारो और मे बी ऑन मंडे। ठीक है, इधर ऑन इधर टुमारो और इधर ऑन मंडे वी विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम मोकल एंड कवरिंग अप टिल महाराणा फतेह सिंह। ये पूरा एक क्लास में हो जाएगा। जैसे आज आपका जो मैक्सिमम पोर्शन है, जो बेसिक्स हैं, वो आपका आज की क्लास में हो गए। एक क्लास और लेगी इसकी 2-2.5 घंटे की, जिसके अंदर आपकी कोशिश करेंगे कि इन दोनों क्लास को कंबाइन कर सके और आपकी राणा मोकल को भी हम आगे ले जा सके। राइट, आई डोंट वॉन्ट टू डू दैट राम्या, बट गाइज थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन दिस अमेजिंग क्लास एंड मेकिंग दिस क्लास रियल सक्सेस। एंड येस वी विल बी टेकिंग अहेड दिस क्लास, वी विल बी लुकिंग अहेड ऑन ऑल दी अदर रूलर्स टू, नॉट जस्ट दी मेवाड़। अभी आपका क्या है, सिरोही भी आएगा, अभी आपका मारवाड़ भी आएगा, अभी आपके छोटे छोटे बहुत सारे घराने आएंगे। राइट, सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर ज्वाइनिंग इन। आई विल बी टेकिंग अप द नेक्स्ट क्लास वेरी सून। टिल द टाइम थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, बाय बाय, टेक केयर, कीप लर्निंग, कीप शेयरिंग, ऑल्सो स्प्रेड दिस क्लास टू द अटमोस्ट लेवल दैट यू कैन, ताकि इसमें सबसे ज़्यादा व्यूअरशिप आए और प्लस आपकी नेक्स्ट क्लास में, इस क्लास को देख के आपकी नेक्स्ट क्लास में और व्यूअर्स हमारे साथ में ऐड हो सके। सो दैट वॉज ऑल फॉर टुडे गाइज, द अपडेट फॉर द नेक्स्ट क्लास विल बी गिवन टू एंड शेयर टू यू ऑल इन अ वेरी सून मैनर। सो थैंक यू सो मच गाइज, बाय बाय, टेक केयर।